Ladies and gentlemen, Bismillahir Rahmanir Rahim, Assalamu Alaikum. All of you have this agenda. We will try to follow this agenda. Already we are 20 minutes late. I request all the participants kindly put your cell phone on silent mode. No vibration, just a silent mode. And if somebody wants to attend a call, he is most welcome to attend a call, but outside this room. क्योंकि हम थोड़ी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसमें डिस्टर्बेंस होगी बाद में कोई हमें डॉक्यूमेंट्री बनानी होगी उस पर एडिटिंग के टाइम पे ये जो मुख्तलिफ किस्म की बैकग्राउंड में साउंड आती है वो बड़ा प्रॉब्लम करती है ताउन चाहिए होगा आपका ज़ाहिर इतनी दूर से आप दोस्त सब तशरीफ़ लाए हैं और हम शुक्रिया अदा करते हैं आई लाइक टू इन्वाइट सईद मिस्टर सईद who has been appointed at the first demo site of IPRS in Pakistan as a field research officer under the HEC funded project. Sayyid, please come and recite few verses from the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وصدق مولانا والمولانا العظيم Thank you so much. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Firstly, I would say my thanks to all those participants who are here to attend this event on our humble request. So some of them have traveled long distances, some have compromised on their personal engagements, their family engagements, because they wanted to be here to enjoy, to participate, and to share the benefits of this seminar with us. So on the behalf of Higher Education Commission, on the behalf of LCWU, Department of Zoology, on the behalf of Director ORIC, Dr. Farhanda Mansoor, and our chairperson, who is Director ORIC as well. So, and on the behalf of team of Technology Development Fund Project, myself, Mr. Shahnawaz Janjua, Mr. Kamran Maksud, I welcome all of you because this is really nice to see all of you here. And it is very important event when we are sharing the outcomes of IPRS technology pilot scale project who was first time introduced in Pakistan. So I'm very pleased and very glad to announce that we this project under a technology development fund program of Higher Education Commission has completed its first pilot scale trial. And today we are here to share the outcomes, the benefits of IPRS technology, and we are here to take your advices and all the queries you have. So we are here to answer that. I welcome all of you, and I wholeheartedly say my thanks. Hopefully, this event will be really beneficial for all of you. Thank you very much. Thank you, ma'am. You may just talk. Thank you, Dr. Fatma Sahiba. Since you are the first speaker, I like to request you to please continue, formally introduce the HEC TDF project and give some briefing about this program, how it started and how it was commissioned and implemented. Madam Shah Fatma, yes, let's get that. So, जैसे कि भी मैंने कहा कि
TDF 03132, this is a project of Lahore College for Women University. So firstly, I will say a few words about this Women University. So we know that our population is 49% is a female population of Pakistan. So it is very important that female education ko promote kiya jaye. For this purpose, LCWU has a very important role since last 200 years. So this university is giving education to young females, but at same time, apni restrictions, limitations, challenges ke samne rakhte hue, we are trying our best to make them good entrepreneurs as well. So we have different subjects, different areas, and the zoology is one of that area where we are training young ladies to be able to earn their money in future once they are in the practical life. So Department of Zoology is a very progressively developing department. It has almost like 400 students from undergraduate to PhD level in 8 different research specialization. Fisheries and aquaculture is a very fastly growing and expanding specialization in Department of Zoology. So other than education, we also involve our students in different activities. Different seminars, workshops, trainings, industrial trainings, industrial tours, field tours, conferences. So we involve them to educate themselves as a good managers and expand their knowledge about the practical things which are happening in the real world. So here I will introduce a few, I would say a few words about this program. हायर एजुकेशन कमीशन एक ऐसा इंस्टीट्यूट है, हम सब लोग ही इसकी अहमियत से और इसके काम से वाकिफ हैं. हायर एजुकेशन कमीशन ने आज से कुछ 3-4 साल पहले रियलाइज़ किया कि एकेडीमिया और इंडस्ट्री के बीच में एक बहुत बड़ा गैप है, एंड दैट गैप इज़ अ लैक ऑफ ट्रस्ट, लैक ऑफ कलेबोरेशन. सो इंडस्ट्री दे हैव सर्टेन इशूज, एवरी इंडस्ट्री दे हैव इशूज इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर एंड फिशरीज. Scientists, they have the research solutions, they have facilities, they have lab, they have equipments, they have human resources. Agar in industry or academia aapas mein milkar kaam kare to wo sare crises, wo sare issues jisko industry face karti hai aur wo hamari socio economic development aur progress ko mein rukawat paida karte hain, so these problems can be resolved. So for this purpose HEC introduced the program of technology development fund program. सो ये सेमिनार जिसमें कि आज हम सब मौजूद हैं, जिसके तहत पार्शली फंडिंग HEC की पार्शली फंडिंग से फर्स्ट IPRS टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस की गई. इट वाज वन अंडर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड प्रोग्राम. सो दिस इज़ द प्रोजेक्ट, इट्स लॉन्ग टाइटल सो आई एम नॉट रीडिंग इट. वी नो दैट वी आर टॉकिंग अबाउट द IPRS टेक्नोलॉजी विच इज़ एन इनोवेटिव टेक्नोलॉजी इन एक्वाकल्चर इंजीनियरिंग एंड इट हैज़ बीन इंट्रोड्यूस्ड फॉर द फर्स्ट टाइम in 2019 in collaboration of HEC, LCWU, Soy Park and Punjab Fish Farm. So there are a few facts about this project. ये project हमारी team ने win किया जब HEC ने technology development fund की third call announce की थी. So इसमें overall 167 projects को shortlist करके review के लिए भेजा गया और उसमें से सिर्फ 78 को funding के लिए accept किया गया. एक्वाकल्चर इंजीनियरिंग में इट वॉज द ओनली प्रोजेक्ट विच वॉज एक्सेप्टेड फॉर द फंडिंग. और HEC की हिस्ट्री में उसके सारे रिसर्च प्रोग्राम्स हैं, R&D प्रोग्राम्स हैं, उन सब प्रोग्राम्स में से दिस प्रोजेक्ट वॉज द फर्स्ट प्रोजेक्ट जिसने अपनी इनॉग्रेशन सेरेमनी 34 डेज में कंप्लीट कर ली. सो दिस इज अ रिकॉर्ड ब्रेकिंग इवेंट इन द हिस्ट्री ऑफ HEC R&D. सो आई विल इंट्रोड्यूस द टीम ऑफ टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड. Myself, I'm the principal investigator from Lahore College for Women University. Dr. Farhanda Mansoor is the co-principal investigator and she is director ORIC also. Mr. RSM Jindua, he is a CEO of Soy Park, he's the industrial partner. Mr. Kamran Maksood is CEO of Punjab Fish Farm, he is our worthy industrial partners. So we are a team of 4 members. So there are 3 major objectives of this project. Iska major project hai introduction of IPRS technology in Pakistan, research and development in this field, transfer of IPRS technology to other stakeholders.
So I will talk about the last two objectives because Mr. RSM Janjua and Mr. Kamran Maksood, they will talk about the first part. So इस project के under हमने R&D program जो है वो develop किया और उसमें IPRS technology definitely it's already introduced in Pakistan but उसके साथ साथ हम इसके scientific aspects जो हैं उनको भी study कर रहे हैं. तो दैट इज़ द सेकेंड कंट्री, पाकिस्तान इज द सेकेंड कंट्री इन द वर्ल्ड जहाँ पर IPRS पे साइंटिफिकली काम किया जा रहा है. इससे पहले इट हैपेंड इन ओवर यूनिवर्सिटी ऑफ USA. सो वी आर स्टडिंग डिफरेंट पैरामीटर्स, उसमें ग्रोथ है, वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स हैं, वी आर डूइंग द प्रॉक्सिमेट एनालिसिस ऑफ फिश मीट, फैटी एसिड एनालिसिस, अमीनो एसिड एनालिसिस, देयर इज़ अ डिटर्मिनेशन ऑफ स्ट्रेस हॉर्मोन्स. सो दिस इज़ अ पार्ट ऑफ आवर रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम. इस प्रोजेक्ट के under there are different students from the different programs. There are four students who are doing PhD under this project, and there are five MS students, and there are seven BA students who will get their degrees under this project. So there are different activities which are being performed in form of test netting, sample collection, lab analysis, and different like netting and harvesting. So students have been involved, and industrial partners, they have been involved in these all activities, except that the lab analysis is performed in the lab. So because transfer of technology was the second objective, so IPRS first demo site, it has been visited after its inauguration and even during its construction. Almost 250 visitors they have visited this site, and they are from international and the national agencies. And we have talked about this project and IPRS technology at different forums of even the international agencies. For example, there is FAO, UNIDO. We have talked about and we have disseminated all the efforts which the TDF team has put to introduce and to introduce this IPRS technology in Pakistan. At same time, in print media, we have published the articles and we are working on more articles so the world would know that Pakistan has IPRS technology now. So here are a few results because many of the analysis, they are still under the way. We have the water temperature. So we are recording, we were recording the water temperature at different depths every day at different times of the day. The temperature was, the water temperature, it was within the range of 32 to 21 degrees centigrade depending upon the season. So I'm not much discussing about that data much, because of course I know that everyone is interested more in the technical part of IPRS. The pH of water was within the range of 8.2 to 8.5 throughout the trial period of 4 months. Dissolved oxygen was within the range of 5.10 to 5.6. So here are the results of proximate analysis of fish meat. So we, for the 4 months, we collected the samples, we did their proximate analysis to check like how the meat quality is in the IPRS. So these are the very, very brief results, because maybe next year or in the next seminar, we will be able to share some more detailed results. So that's all about my presentation today. I hand over to Mr. RSM Janjua so they can start the technical session. Thank you so much. Sorry, thank you, madam. It was a good and comprehensive introduction about the TDF and the Lahore College for Women University role. And we have among us Mayor Akbar Saab, who is the MP from Kabirwala, has joined us. Sir, I would request you to come please at the front. So far, sir. Thank you, Akbar Saab, please. Madam, taking the opportunity, I am going back to one of your slides, rather two slides.
This is also one of the slide I actually added without your permission. This was also from students from the U.S. Zhejiang campus. They also received that. You mentioned about this one. Delete this slide, बड़ी अच्छी slide थी. That was a very crowded and busy slide, जिसमें वो university में हमने activities कुछ की थी, इसमें वो नज़र नहीं आ रही. मैंने देखी यानी थर्ड फोर्थ लेट्स सी. हाँ ये सॉरी ये बहुत इम्पॉर्टेंट स्लाइड है एक्चुअली. ये आप जो नीचे देख रहे हैं इतना क्राउड, आई टेक द अपॉर्चुनिटी टू एक्सप्लेन दैट. First time we introduced the concept of tilapia cooking competition back in 2014 onward, and then 16-17. Concept of introducing the cooking competition, you people have heard, it's a normal thing, cooking competition, but it was only exclusive focus on tilapia meat, and minimum 10 recipes were developed, and there was 10 sweet dishes were developed with the tilapia meat. Purpose of doing this exercise was that to increase the consumer education and enhance the consumption of the fish, because this female have a very big role at home in the kitchen. So if they would not be properly educated about the benefit of the fish usage or health benefits of the fish usage, so we started as a starting point, and every year now they hold this kind of an activity over there, and females participate very positively. Yeah, we are doing good in time management. I like to invite another our TDF team partner, Mr. Kamran Maksud. I met him back in 2011 when we started the Feeding Pakistan program of American Soybean Association funded by USDA. In 2012 onward, we continue our association. He has been regularly participating and one of the beneficiary of the Feeding Pakistan program in Pakistan. I still remember when we did a small seminar and he came forward very depressed with the result of his fish farming, because of the farm was located in a saline area, and he was disheartened to quit the business. At that time, we said, we are introducing the tilapia, which is a hardy fish, which can survive, tolerate some level of the salinity. And from there, he was again motivated. And I met his father once, and his father was very much convinced to discontinue the business. Long story short, he did a very hard work with all his limited resources, with limited human resource, but he never quitted. He had been always after me, and we appreciated such kind of progressive farmers. Later on, I will also introduce other beneficiaries who are sitting over here. So we continued this journey slowly and slowly. And he start adopting the best management practices. He start adopting the floating feed. And then he had his own feed mill.
And I still remember that a few people know, a few years back there was a big سیلاب آیا تھا تو سب نقصان ہو گیا تھا ادھر دوستوں کا مجھے یاد ہے فائنینشلی ان کو بھی تھوڑا سا دقت ہوئی بٹ ود آل ادر فرینڈس ہی کنٹینیو اینڈ سروائیو آئی پی آر ایس انفارمڈ ریس وے ٹیکنالوجی دین آئی ول گیو مائی پریزنٹیشن آئی ول گیو سم کائنڈ آف اے بیک گراؤنڈ فرام ویئر اٹ اسٹارٹیڈ ہاؤ اٹ اسٹارٹیڈ ویئر اٹ از مووڈ ہاؤ اٹ کیم ٹو پاکستان بٹ ہی واز ون آف دی ممبر آف دیٹ ٹو ٹیمز وچ آئی ٹک ٹو چائنا And out of those team members, three was very progressive and with the enthusiasm, and they booked the order to import this. He did a very hard work, keep in mind. This is, as Dr. Shafiq Fatma said, it was a pilot project. HEC promote and support these kind of pilot projects as a technology transfer. And on war footing, he constructed and built the ponds, trust me. There was another beneficiary, he also started in Sindh. He got late, there was some rain over there. And I was regularly visiting him. By the time the HSC project was also be approved, she has already explained you, this is the only aquaculture project is approved by HSC under the TDF program. Among other 70 or 72 projects, it was shortlisted more than 300 applications. So, with his hard work, he constructed, and it was a first year, keep in mind, we were also learning, and people learn when they burn their hands, although there is a lot of excitement behind that, but we were also learning the how this IPRS project or equipments perform in weather conditions because every location have a different slime, soil conditions, water conditions and weather conditions. Even one pond to next pond behave differently. And this was the first IPRS and with all this limited budget and limited resources with the, all our three team members, we were being able to implement this one. Keep in mind, the third part I am going to share with the outcomes, but this is a pilot project, first year. Like, we did the demonstration in 2012, the first time. We imported the two containers of soy-based floating feed from USA. At that time, we did not do any economics, because the purpose was that to introduce floating feed, and the purpose was that to introduce the tilapia, genetically improved farm tilapia, exotic fishes, so that the farmers should understand. 2013 and 14, we did the economic study with Tawakkal Farms, Javed Saab and Shahi Saab, and that was then published, it is published in this book, that study and economics, and this is being now referred by, referred to different universities and used by different academia and even the donor agencies. And the new investors and interested. It's a very good handbook we built, printed under that. I have requested him to share with you people the design, basic design, the equipments, the construction. He has the experience in first year. Definitely, it is not going to maybe fulfill the that technically required. Your information, but this is a good, because he had done a hands-on experience in constructing and running the IPRS. So I request Kamran Maksud to come, please, and discuss the with the audience design, construction, and what are the equipments involved in this. And after my talk, then we will have a complete question-answer session. Okay. Next slide. Thank you very much, Mr. Janjua. And I'm very thankful, Almighty Allah. By the grace of Allah, I'm to make all this possible
with my friends, with my fish farmer, जिन्होंने मुझे इतना तावन किया यहाँ तक पहुँचने में और इस प्रोजेक्ट को कामयाब करने में. तो बेसिकली मैं आपको IPRS इन पॉन्ड रेसवे सिस्टम की डिज़ाइनिंग के बारे में बताता हूँ. इन पॉन्ड रेसवे सिस्टम एक्चुअली कन्वेंशनल सिस्टम, कन्वेंशनल जो पॉन्ड होता है उसके अंदर पार्ट ऑफ दैट इज मेड कंक्रीट, आइदर कंक्रीट का या चाइना में जो मॉडल देखे हमने वो SS में भी है, स्टील में, फाइबर में, लेकिन हमने यहाँ पे सीमेंटेड मॉडल एक बनाया है. तो उसमें जो टेक्नोलॉजी और जो चीज़ें इन्वॉल्व हुई हैं वो वन बाई वन हम आपको दिखाते जाएंगे. ये जैसा कि अभी जानजो साहब ने बताया, मैडम ने बताया कि इट वाज अ पायलट प्रोजेक्ट एंड जी आवाज़ ठीक है, सही जी जी जैसा कि बता रहे थे कि इट वाज अ पायलट प्रोजेक्ट एंड स्टोन ब्रेकिंग इसकी हमने 2 फरवरी. एक्चुअली फॉर दिस टेक्नोलॉजी एज जंजो साहब ने बताया कि वी विजिटेड चाइना इन 2018 सितंबर. वी गॉट द आइडिया फ्रॉम देयर, केम ऑल द वे बैक. और हमारी जो मछली पलरी होती है वो हम स्टॉकिंग करते हैं मार्च में और हार्वेस्ट करते हैं नॉर्मली नवम्बर दिसंबर में. लेकिन जो पाउंड मैंने इसके लिए डेडिकेट किया था इट वाज 8 acre पाउंड और उसमें उस वक्त मछली थी और अभी उसका ग्रोथ टाइम था. लेकिन चूंकि मैंने ये टेक्नोलॉजी इम्प्लीमेंट करनी थी तो बिफोर टाइम हार्वेस्ट करके और उसको ड्राई करके ताकि इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाए. तो बाय द टाइम इट ड्राइड आफ्टर विंटर देर वॉज एन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस यूएस में, वहाँ पर इसके साइंटिस्ट भी आए हुए थे जिन्होंने ये टेक्नोलॉजी डेवलप की. जैसा कि जंजो साहब ने बताया कि अमेरिकन टेक्नोलॉजी है, अर्बन यूनिवर्सिटी की रिसर्च है. तो दे केम ऑल द वे टू माई फॉर्म और वहाँ से इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई. और फरवरी में जैसे मैंने बताया इसकी हमने ग्राउंड ब्रेकिंग करके कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की. इट टुक 2 months टू कंस्ट्रक्ट एंड लेटर ऑन फॉर द इक्विपमेंट वी हैड सम प्रॉब्लम फॉर इम्पोर्टेशन. तो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट के हमने 12 जून को स्टॉकिंग की इसमें. कीप इन माइंड के पूरा इसमें से हमने हाफ ऑफ द ईयर जो हम मतलब वो विंडो अवेल नहीं कर सके थे, उसके बावजूद रिजल्ट्स हैं जो जजवा साहब शेयर करेंगे. लेकिन मैं उसकी कंस्ट्रक्शन की डिफरेंट फेजेज आपके डिस्कस करता हूँ. एफिशिएंट फिश प्रोडक्शन के लिए सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी है ये, इसकी मेथोलॉजी है कि इनलेट साइड है, लेफ्ट साइड पे 3 सेलों का ये मॉडल है जिसमें पॉन्ड के अंदर दिखाया गया है. सेलों के अंदर इनलेट लेफ्ट साइड से पानी इसमें दाखिल होगा और राइट साइड पर क्वेश्चन जोन है जहाँ से इसका वेस्ट कलेक्ट कर लिया जाता है. बेसिकली इस टेक्नोलॉजी में क्या है कि वाटर को हमने रिवरीन रखना है नंबर वन, और नंबर टू उसका वेस्ट जो है साथ का साथ कलेक्ट होके बाहर निकलता जाएगा जिसकी वजह से उस रेजिडुअल जो उनकी ड्रॉपिंग होती हैं जो उसमें से कलेक्ट हो जाएंगी तो वाटर कल्चर क्लियर रहेगा और पॉन्ड कैरिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी. तो इसके अलावा ये ऊपर एक टॉप की तरफ एक जो वॉल बैफल वॉल दिखाई गई है यहाँ से ये इसलिए दी जाती है कि पानी पूरे पॉन्ड में से घूम के आए. ये इसकी दूसरी पिक्चर है, मॉडल है कि 2.2% ऑफ द टोटल वाटर एरिया पे हम सेल कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और साथ में उसकी वॉल दिखाई गई है और इनलेट साइड से पानी अंदर जा रहा है. अगर आप रीडेबल हो वाइट वाटर यूनिट नीचे हैं और रेसवे की बॉडी है और हमारी मछली तमाम बॉडी में ही होती है. जितनी मतलब एक सेल का जो एरिया है ये अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करता हूँ आपको. एक सेल की लेंथ विड्थ होती है 5 meters, लेंथ 22 meters. तो एरिया एक सेल का 1/10 square meter बनता है और विद 2 meter डेप्थ. तो इसका वाटर वॉल्यूम 220 cubic meters हो जाता है. एक सेल का वाटर वॉल्यूम 220 cubic meters है. इसके साथ इसी वेस्ट कलेक्शन एरिया जो होता है वो 6 meters का विड्थ में होता है और चूंकि सेल की विड्थ जो है 5 meters है तो इस
डिज़ाइंड है अकॉर्डिंग टू द लॉ, उन्होंने देखा है कि ये फिजिबल है कि इसका इतना ही रखना चाहिए, और किसी एक वाटर बॉडी के कितने सेल बन सकते हैं उसकी कैलकुलेशन के लिए मैंने बताया कि टोटल आपका जितना वाटर एरिया होगा उसका 2.2% मैक्सिमम यू कैन यूटिलाइज फॉर सेल कंस्ट्रक्शन। तो जैसे ये नीचे कैलकुलेशन दी गई है कि एक एकड़ 4 square meters का होता है, तो अगर आपका 5 acres का वाटर एरिया वाटर बॉडी है तो 20,000 square meters और 2.2% ऑफ दैट इज 440 square meters। तो 440 का अगर हम वो एक सेल के एरिया से डिवाइड करें तो इट बिकम्स 4 cells। सो दिस इज़ द टेक्निकल कैलकुलेशन, लेकिन एक सादा अल्फाज में ये है कि 1.25 acres के अगेंस्ट आप एक सेल बना सकते हैं, या अगर आपका 1 hectare का पाउंड है तो उसमें मैक्सिमम 2 cells बनेंगे, और ये हमारा 2 hectare का पाउंड था, 5 acres जो है तो इसमें 4 cells बने हैं। अकॉर्डिंग टू IPRS टेक्नोलॉजी वी कैन गेट 75 kg टू 150 kg पर क्यूबिक मीटर पर ईयर यील्ड ले सकते हैं। तो जैसा कि पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया है कि एक सेल का वॉल्यूम 220 cubic meters होता है, तो 220 को जब हम एक बॉटम लाइन 75 kg से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सेल में से हमें 16.5 metric tons फिश मिलेगी पर ईयर, ये बॉटम लाइन पे है। इससे ऊपर आप जा सकते हैं, उसके लिए हमें मुख्तलिफ फिश अब चूज़ करने पड़ेंगे और हमारी मार्केट एब्जॉर्वेशन के एब्जॉर्शन वो किस साइज़ की मछली ले सकते हैं, चूँकि हमारे यहाँ ट्रेंड है बड़ी मछली का, इस वजह से शायद हम इतना ना जा सकें, लेकिन चाइना में मॉडल जो हमने देखा है वो 2 to 3 crops ले रहे होते हैं, कि चाइना का कैट फिश है और तलापिया का फिश है, 400 grams की निकाल देते हैं पीछे से दोबारा, जैसे हम कंट्रोल हाउसेज पोल्ट्री के हैं फ्लॉक दोबारा से उनका सीड तैयार होता है, तो 2 to 3 crops लेके वो, इवन एक साहब ने मुझे नेपाल में विजिट किया था तो उन्होंने बताया था वी हैव क्रॉस 200 kg पर क्यूबिक मीटर, ऐसा भी हो सकता है। बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी है, बहुत बड़ा चेंज आएगा। अब ये नीचे ये देख सकते हैं आपके कन्वेंशनल सिस्टम जो होता है उसमें 1 acre जो होता है हमारा उससे तकरीबन 40 man मछली लेते हैं, तो अगर उसको 2 meters डेप्थ के साथ वही अगर डिवाइड किया जाए तो वो पर क्यूबिक मीटर हमें 200 grams दे रहा होता है, वेयर एज इस सिस्टम में आप देखें स्टार्टिंग फ्रॉम 75 to 150, बहुत बड़ा डिफरेंस है जी। IPRS टेक्नोलॉजी कंबाइनिंग बेनिफिट्स एंड फीचर्स ऑफ जितनी टेक्नोलॉजी इस वक्त चल रही हैं नॉर्मली, इन सब को कंबाइन कर किया गया है। रेसवे टेक्नोलॉजी जो हमारी नॉर्दर्न एरिया में चल रही है जिसमें ट्राउट फार्मिंग हो रही है, केज कल्चर जैसा कि पंजनद पे इंस्टॉल हो चुका है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब इस पे प्रमोट भी कर रही है कल्चर, केज कल्चर के लिए। इसी तरह रिसर्कुलेटिंग एक्वाकल्चर उसकी प्रॉपर्टीज़ और पॉन्ड कल्चर, पॉन्ड में तो बन रहा है, इन चारों को मिला के उससे टेक्नोलॉजी डेवलप की गई है। जैसे ये देख सकते हैं आपके ये इस साइड से ये पानी अंदर आ रहा है, तो ये रेसवे है, नंबर 1 रेसवेज आ गए, नंबर 2 केज कल्चर, इसके दोनों एंड पे मैश स्टील एसएस की जाली लगी होती है तो एक किस्म का ये केज भी हो गया, नंबर 3 रिसर्कुलेटिंग एक्वाकल्चर, इस साइड से पानी अंदर आया यहाँ से मछली को मिला, यहाँ से ऑल द वे घूम के वापस जब आएगा तो ये रिसर्कुलेशन भी हो गई, और पॉन्ड इटसेल्फ है, मतलब इन चारों को मिला के ये अर्बन यूनिवर्सिटी जैसा कि अभी मैडम शफक ने बताया उनकी 20 साल की रिसर्च है जिसके बाद वहाँ पे इम्प्लीमेंट होने के बाद गालबन 2011-12 में चाइना में आई थी टेक्नोलॉजी और 18 में हमें इसका मौका मिला। रेसवे टेक्नोलॉजी एफिशिएंट है, कैपिटल इंटेंसिव है, लेकिन इसमें टेक्निकलिटीज़ ज़्यादा हैं, इसको पानी के फ्लो को वहाँ पे कंट्रोल नहीं किया जा सकता, उसके लिए प्रॉब्लम्स होते हैं। और केज कल्चर उसके लिए नंबर 1 तो आपको डिपेंडेंट है ऑन द वाटर करंट, वाटर मूविंग होना चाहिए, तो अगर तो जिस तरह किसी देखा गया है बाज़ जगह मैंने देखा है कि केजेस जो लगा रहे हैं यहाँ पाकिस्तान में वो पॉकेट्स ऑफ द रिवर जो है वहाँ पर लगाए जा रहे हैं, वहाँ पर उन्हें फ्लोइंग वाटर नहीं मिलेगा, शायद वो इतने कामयाब ना हो सकें, तो इसके डिपेंड ऑन द वाटर करंट। और लेकिन हमारे पाकिस्तान में चूँकि स्टेबल लेवल पे रिवर्स नहीं चल रहे होते तो इसलिए शायद ये इफेक्टिव ना हो। उसके अलावा इंक्रीज द ऑर्गेनिक लोड ऑफ द वाटर बॉडी, ये अगर ज़्यादा वहाँ पर एक ही जगह पर रहेंगे तो वहाँ पर ऑर्गेनिक लोड बढ़ जाएगा और आफ्टर 2-3 years में भी उसकी यील्ड में फ़र्क पड़ जाएगा।
recirculating aquaculture, इसमें भी expensive भी काफ़ी है और इसमें technicalities ज़्यादा involved हैं, biofiltering, ammonia filtering और simple filtering, और उसके बाद फिर जाके वापस आ गए पानी की, काफ़ी मुश्किल है. पॉन्ड कल्चर, उसकी एक कैरिंग कैपेसिटी होती है जो कि मैंने अभी बताया, 1.5 से 2 टन हम इस वक्त मैक्सिमम ले रहे हैं पॉन्ड कल्चर से. और वेर एज ये जो IPRS है, ये 16 से 30 टन तक आप जा सकते हैं पर एकड़. एडवांटेजेस ऑफ IPRS टेक्नोलॉजी, 6 to 8 times मोर प्रोडक्शन पर एरिया ले सकते हैं. जैसे कि कन्वेंशनल सिस्टम में हम 40 मन का मैंने बताया, तो इससे तकरीबन 400 मन एंड आवर, इससे भी ज़्यादा हम यील्ड ले सकते हैं सिस्टम से. नियर ज़ीरो एफ्लुएंट मिशन है, लेस वाटर मैनेजमेंट है. कि अगर 1:10 की ही आप रेशो रखें तो आपको कन्वेंशनल सिस्टम पॉन्ड कल्चर 10 एकड़ का होगा वो इसके बराबर यील्ड देगा. कहाँ आपको 10 एकड़ के लिए पानी होल्ड करना, पानी फिलिंग, वाटर फिलिंग करनी है, और वेयर एज यहाँ पर आपको सिर्फ 1 एकड़ का फिल करना है. और सेकेंडली, वाटर कल्चर कंट्रोल हमारे लिए बहुत इशू बन जाता है अगस्त सितंबर में, जब सफोकेशन यहाँ पर ज़्यादा होता है, तो उस वक्त 10 एकड़ की वाटर बॉडी कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है. और उसमें दूर तक जहाँ जहाँ मछली होती है उसको प्रॉपर हम एरेशन या उसको ट्रीटमेंट नहीं दे सकते, वेयर एज इसमें 1 एकड़ का है, छोटी जगह होगी, और मेन बॉडी जो है हमारी वो ऑलमोस्ट तकरीबन 1 square meter वो तकरीबन 4.5 मरले बनते हैं. अगर उसको कोई प्रॉब्लम आ भी जाता है तो उसके दोनों एंड पे जहाँ पे हमारी मैश होती है, आगे मैं दिखाऊंगा, जाली लगी होगी, वहाँ से उसको ब्लॉक करके हम उसकी मेडिकेशन या ट्रीटमेंट दे सकते हैं. लेस मैन पावर इन्वॉल्व्ड है इसमें. हम अगर एक प्रॉपर फिजिबल प्रोजेक्ट तकरीबन 5 सेल का होता है, तो 5 सेल अदरवाइज कंपेयर किया जाए पॉन्ड कल्चर वाले से, तो वो तकरीबन इसकी यील्ड उसके 6 मुरब्बे के बराबर होगी. तो 6 मुरब्बे के लिए आपको तकरीबन 10 बंदे चाहिए होंगे, इसमें आप 2 या 3 बंदों से काम चला सकते हैं. लेस पॉसिबिलिटी ऑफ डिजीजेज अक्रेंस, चूँकि वाटर रिवरीन होता है और घूम के आ रहा होता है, वेस्ट कलेक्ट हो रही होती है, इसलिए इसमें डिजीजेज के कम चांसेस है. और प्रोडक्शन फ्रॉम प्रेडेटर, सेल एरिया आप ऊपर से बारीक किसी भी मतलब वो ग्रीन हाउस टाइप या कोई भी मैश जाल वगैरह लगा के उससे भी सेव कर सकते हैं, वेयर एज पॉन्ड में हम नहीं कर सकते. बेटर फीड यूटिलाइजेशन होती है, वो इसको 100% आपको यूटिलाइजेशन नज़र आ जाएगी, चूँकि दोनों एंड पे मैश है, वहाँ पे आप वहाँ से फीड बाहर नहीं जा सकती, आगे उसकी बारीक जाली आप लगा देते हैं तो तमाम कंज्यूम हो रही होती है. अब इसके मेन कंपोनेंट्स हैं IPRS सिस्टम के. नंबर 1, एयरलिफ्ट, जो पानी को पुश दे रहा होता है सेल के अंदर, बॉटम से उठा रहा होता है और उठा के सरफेस ऑफ द सेल दे रहा होता है. इसमें 2 एडवांटेजेस और भी हैं. आपका गर्मियों में सरफेस वाटर गर्म होता है जब लू चल रही होती है, तो उस वक्त एयरलिफ्ट बॉटम से पानी जब उठाएगा ऊपर लेके आएगा तो 3 से 4 डिग्री का वाटर टेम्परेचर डिफरेंस होता है. इस वजह से हेल्दी लीफ फिश फीड पे रहती है. इसी तरह इन विंटर टॉप जो सरफेस होती है पानी की, वो बहुत ज़्यादा अगर चिलिंग भी हो गया तो ये जब बेड से उठाएगा तो उसका टेम्परेचर 2-3 डिग्री का फ़र्क होता है, इसलिए ये कम्फर्टेबल होगा. नंबर 2, इसका बॉटम एरेशन है जो सेल की बॉडी के अंदर होता है. उसके 2 एडवांटेजेस हैं. एक तो उस सेल के अंदर उसका DO लेवल रिड्यूस नहीं होने देता, और दूसरा इतनी बल्क ऑफ फिश, जैसे कि बताया है कि आप ऑलमोस्ट 16 to 20 टन वहाँ से अगर ले सकते हैं, तो 16 टन फिश जब फीड पे आती है उसी हिसाब से उसकी ड्रॉपिंग भी आ रही होती है. अगर वो ड्रॉपिंग वहाँ पे ज़्यादा हो जाए तो उसकी वजह से पॉन्ड सेल कल्चर ख़राब हो जाएगा. तो ये इन द मीन वाइल DO भी इंक्रीज़ कर रहा होता है और उस वेस्ट को फ्लोटिंग में रखता है, और चूँकि रिवरेन होने की वजह से पानी वो वेस्ट उसकी मूव करती है एक्सट्रीम एंड ऑफ द सेल या उससे बाहर वेस्ट कलेक्शन एरिया में चले जाती है. 3rd इज़ द वेस्ट कलेक्शन. ये 6 मीटर वाइड होता है. इसमें 3-4 तरह की टेक्निकल, ये मोस्ट टेक्निकल है, असम्बली इन्वॉल्व होती है कि नीचे 2 ब्लेड चल रहे होते हैं, आइदर दे आर पोल्ड विद गेयर मोटर, स्टील वायर लगी होती है, या एक ट्रॉली टाइप होता है. डिफरेंट होते हैं, वो मैं अभी आपसे शेयर करता हूँ टेक्नोलॉजी, इसमें जो मॉडल्स हैं.
नंबर फोर इज़ द बैफल वॉल. बैफल वॉल जो कि पॉन्ड में दी जाती है, मैं आपको थोड़ा पीछे ले जा कर दिखा भी देता हूँ. ये बैफल वॉल है. ये इसलिए होती है कि यहाँ से मतलब इस साइड से पानी अंदर गया, यहाँ से जब बाहर निकलेगा तो अगर ये वॉल नहीं होगी तो यहीं से घूम के वापस आ जाएगा. अब इसके दो एडवांटेजेज हैं. एक चीज़ और मैं यहाँ थोड़ी सी ऐड कर दूँ कि मेन बॉडी तो यहाँ होती है, यहाँ मछली होती है. इसके अलावा हमने 600 पीसीस पर एकड़ बाहर ओपन एरिया में फिल्टरिंग फिश डाली होती है, जो इसका वेस्ट कुछ तो कलेक्ट हो जाता है 70-80%, 20% जो बाहर रह जाता है तो उसको कंज्यूम कर रही होती है. तो अगर ये वॉल नहीं होगी तो मछली ज़्यादा इसी एरिया में इकट्ठी रहेगी, मछली भी तंग हो जाएगी और यहाँ से घूम के जब पानी आएगा तो वो उसमें से जो फ्लोटिंग सॉलिड वेस्ट पार्टिकल्स होंगे वो पूरी तरह सेटल नहीं हो सकेंगे. जब पॉन्ड में से पूरी तरह घूम के आएगा यहाँ से आस्ते आस्ते घूमते हुए तो वो उस सॉलिड पार्टिकल्स सेटल हो जाएंगे बेस में और यहाँ से हमें क्लियर वाटर मिलेगा. तो अब मैंने जो ऑब्जर्व किया अपने उस, अब हमने ड्राई किया पॉन्ड, तो इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा डिपॉजिट हुआ था सॉलिड मटेरियल जो उधर से निकला था. कुछ तो फिश ने कंज्यूम कर लिया बाकी, और नंबर टू इस एरिया में चूँकि जहाँ से टर्निंग आ रही थी वहाँ पे वो डिपॉजिट होता रहा है. जी ऑटो फीडर इसके लिए ज़रूरी है. ऑटो फीडर डिफरेंट टाइम कंट्रोल्ड होते हैं, क्वांटिटी कंट्रोल्ड, और ये ऑटो फीडर और ओपन एरिया एरेशन, इनको वन बाय वन मैं आपको पिक्चर में दिखा देता हूँ. ये देखें, ये एक बड़ा ज़बरदस्त मॉडल है, मुझे वहाँ पे देखा था, हमने पसंद आया था. ये दो सेल एक पॉन्ड में, दो सेल इधर बनाए हैं इन्होंने, दो इधर बना दिए हैं और ये दरमियान वो वॉल दे दी है. ये इस साइड पे इसको पानी फ्लो दे रहा है ये साइड पे. इस तरह दोनों एंड पे बना के इन्होंने ये वॉल भी बना ली और इस दो पॉन्ड्स में IPRS बना दिया. इसकी वजह से शायद इन्हें आउटसाइड एरेशन इक्विपमेंट लगाने पड़े. ये एक चाइना का मॉडल है, इसमें ये देख लें ये बैफल वॉल यहाँ तक जा रही है ताकि ये इधर से घूम के, ये इनलेट साइड है, यहाँ से घूम के पानी ऑल द वे यूँ आ रहा है. ये इनका, इनके साथ ही ये प्रोसेसिंग भी थी, यहीं से मछली पकड़ते थे, प्रोसेस करके यहीं से फिर मार्केट हो जाती थी. ये जी एयरलिफ्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बॉटम से उठा रहा होता है और इसकी स्पेसिफिक स्पीड होती है, उस हिसाब से इसके मोटर्स और इसके ग्रिड डिज़ाइन किए जाते हैं. इट पुशेज वाटर फ्रॉम द बॉटम ऑफ द पॉन्ड और उसकी एक खास स्पीड है 6 वाटर एक्सचेंज पर आर हमें चाहिए होते हैं. अगर हम कोई मतलब अंडर पार उसका ब्लोअर लगाएंगे शायद हमें वो रिक्वायर्ड स्पीड ना मिल सके, या इससे एक्सेस होगा तो तब भी हमारी फ्लो ज़्यादा होगा तो वेस्ट या मछली अगेंस्ट द वाटर ज़्यादा उसे एनर्जी कंज्यूम करेगी तो शायद इतनी ग्रोथ ना हो. ये उनके रिसर्च के बाद उन्होंने बताया था कि इतनी आपकी स्पेसिफिक स्पीड होनी चाहिए. यहाँ नीचे से ये यहाँ पे एरो ट्यूब्स के ग्रिड लगे होते हैं, तकरीबन 90 मीटर एरो ट्यूब एक सेल में लगती है जो यहाँ से पानी को पुश दे रही है. उसके ऊपर ये एक डिफ्लेक्टर लगा है कि ये बबल्स जो यहाँ से निकल रहे हैं वो डिफ्यूज़ ना हो जाए. वो जब पानी इस तरफ डिफ्यूज़ आगे मूव करते हैं तो पानी को पुश देते हैं. ये टेक्नोलॉजी है इसमें, मतलब यहाँ से पानी आया, एयर बबल्स ने उसे पुश दिया और साथ ही डिफ्यूजिंग के लिए जब आगे गए तो इस साइड पर निकल के पानी. ये एयरलिफ्ट है, ये उसकी दूसरी फिगर है कि इधर से आ रहा है बेड से उठा के इस तरह करके सेल में भेज रहा है एयरलिफ्ट. इसको वाटर वाइट वाटर यूनिट भी कहा जाता है. ये इस तरह एरो ट्यूब्स एक लाइन में लगे होते हैं, 5 मीटर का फेस होता है उसका, चौड़ाई है IPRS सेल की, तो ये 5 मीटर की इस तरह ट्यूबें लगी होती हैं जो इसमें से एयर बबल्स निकल रहे होते हैं और वाटर मूवमेंट. ये इसका कंप्लीट इनसाइड व्यू है, ये देखें 1, 2, 3 और 4, ये 4 ग्रिड लगे हुए हैं मीटर बाय मीटर के इसके अंदर. इसमें थोड़ी सी स्पेस है इसलिए, तक 1.2 मीटर का होता है तो 5 मीटर में 4 लगते हैं और ये इनका भी ब्लोअर है जो इनको एयर दे रहा होता है, जिसकी वजह से यहाँ से पानी ले के इसके नीचे से आता है, इनके ग्रिडों के अंदर से होके तो ऊपर निकलेगा. ऊपर ये डिफ्लेक्टर है, इसकी भी एक स्पेसिफिक डिग्री होती है, अगर उससे कम करेंगे तो पानी की स्पीड कम हो जाएगी, ज़्यादा करेंगे तो उसकी डिफ्यूज़ल जल्दी हो जाएगी तो स्पीड नहीं मिलेगी. वो एक स्पेसिफिक डिग्री पे इस शीट को ऊपर वाली को लगाया जाता है.
नंबर टू ये बॉटम एरेशन आ गई, ये इसमें ये जैसे कि ये 2 मीटर के मैं ऊपर बताया है, 2 मीटर के ये 8 इस साइड पे लगे होते हैं, 8 इस साइड पे, 16 बॉटम एरेशन ये लगे होते हैं यहाँ पे। इस साइड पे हमारा ऑटो फीडर पड़ा होता है, जब यहाँ से फीड ड्रॉप हो रही होती है तो मछली इस फर्स्ट 30-40% एरिया में बहुत ज़्यादा इकट्ठी होती है। अभी आपको आगे हम इसकी वीडियो भी दिखाएंगे फीड इनटेक करते हुए। तो यहाँ पे फिर इस एरिया में वाटर डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन लेवल बहुत कम हो जाता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे हम बहुत करीब करके इनको रखते हैं कि वो इनरिच रहे और पानी मतलब मछली स्ट्रेस में ना आ जाए। फीड लेने आए तो स्ट्रेस में हो गए वापस चली जाए, इस तरह फिर वो उसकी में फ़र्क पड़ेगा। तो ये मैक्सिमम फ्रंट साइड पे लगाए जाते हैं, 70% ऑफ द एरिया जो सेल है उसमें फ्रंट पे बॉटम एरेशन होती है, पीछे वाला बाकी 30% ब्लैंक होता है। ये बॉटम एरेशन के आपको ये नज़र आ रहे होंगे, ये वो उस वक्त पानी में थे, ये जैसे मैंने आपको बताया 8 इस साइड से 8 इस साइड से और इस पाइप्स के साथ कनेक्टेड होते हैं। ये आगे वेस्ट कलेक्शन सिस्टम, वेस्ट इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ मैकेनिकल ट्रॉली, 2x3 3 मीटर का ब्लेड होता है और वो 2 ब्लेड का एक पूरा सिस्टम होता है। ये मेरे ही फॉर्म का है, जब हमने इंस्टॉल करके वाटर फिलिंग कर रहे थे तो उस वक्त हमने ये टेस्ट किया था, इसलिए ये वापस पानी जा रहा है। इससे यहाँ से पाइप लगा के हम सेटलिंग टैंक्स में ले गए थे तो ये इसके साथ ये जो मैकेनिकल असेंबली है ये इन्वॉल्व होती है, जो इस पूरे ब्लेड में यहाँ ये इसको मैंने इलाज किया, इस जगह पे लगी होती है एक एंड से दूसरे एंड तक। मेरा 3 सेल का सिस्टम था तो 5 मिनट में तकरीबन 50 फीट का एरिया जो स्पेस है उसको 5 मिनट में ट्रैवल करता था। बहुत स्लो मूविंग होता है, मूव करता जब मूव कर रहा होता तो नीचे इसके साथ साथ जितनी वेस्ट आ रही होती है उसे कलेक्ट करके बाहर सेटलिंग टैंक्स होते हैं उनमें ले जाता है। एक मॉडल तो ये है, ये एक सिंपलेस्ट मॉडल है, ये ब्लेड है जो मूव कर रहा होता है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक 3 मीटर का, ये है 3 इसके साथ दूसरा अटैच होता है। ये मैं जब चाइना इसकी इंस्टॉलेशन की ट्रेनिंग के लिए गया था, ये वहाँ की हमारी पिक्चर्स हैं। एक मॉडल ये होता है, ये उस शुरू में इसको कहा जाता था कि 25 मीटर लेंथ का सेल होता है, मतलब शुरू में जब ये टेक्नोलॉजी डेवलप की गई 5x25 होता था, 22 का सेल होता था और 3 मीटर का उस वक्त वेस्ट कलेक्शन शुरू में बनाया जाता था। लेकिन फिर जब ये चाइना आई तो उन्होंने एक्सटेंड करके इसको 6 मीटर कर दिया और साथ में इसकी यील्ड भी बहुत बेहतर हो गई वेस्ट कलेक्शन एरिया की। ये 3 मीटर वाला मॉडल है, ये मॉडल ये ट्रॉली बेस्ड है, इसमें भी ये छोटा मॉडल है, इसमें ये 2 ब्लेड अलग अलग लगे हैं, ये दरमियान में वेस्ट कलेक्शन सिस्टम में भी ये 2 वॉल्स होती हैं, कुछ ये वॉल तकरीबन 40 सेंटीमीटर की होती है, ये 60-70 सेंटीमीटर ऊंची होती है। कुछ वेस्ट यहीं कलेक्ट हो जाती है जिसको इधर वाला ब्लेड कलेक्ट करके बाहर सेटलिंग टैंक्स में पहुँचा देता है और जो इससे बच जाएगी ये इस वाले ये वाला कलेक्ट कर लेगा। 2 6 मीटर वेस्ट कलेक्शन सिस्टम लगा हुआ है यहाँ। दिस इज़ द थर्ड वन जो सबसे बेहतर है, ये इसमें हैज़र्ड बहुत कम है, थोड़ा सा टेक्निकल है इंस्टॉलेशन में, लेकिन ये देखें ये पूरी ट्रॉली मूव करती है, इसके साथ ये ब्लेड 1 एंड से दूसरे एंड मूव करते हैं। ये हमारी ये पाकिस्तान के ही है, यहाँ पे जो दूसरा IPRS सिस्टम लगा है उसकी ये पिक्चर है। ये 2 पंप लगे हुए हैं, यहाँ से पानी उठा के ये एक छोटी केतली टाइप होती है जिसमें से पानी मूव करता हुआ आगे सेटलिंग टैंक्स में चला जाता है। तो ये ट्रॉली यहाँ से लेके ये देखे पूरा जंक, ये यहाँ से लेके यहाँ तक और नीचे तक ये पूरा एक एंड से दूसरे एंड तक मूव करता है। नेक्स्ट ये मेरे ही फॉर्म की तस्वीर है, ये बैफल वॉल है, बैफल वॉल आप आइदर फाइबर की बना सकते हैं, कॉन्वेक्स की, स्टील की, या अर्दन, सबसे इकोनॉमिकल अर्दन है। और इसमें ये कि अगर ज़्यादा आपका थंडर वगैरह आए तो इसको नुकसान नहीं होता, फाइबर या स्टील वगैरह की उसके गिरने का डर होता है। तो ये मेरे उधर मेरे फॉर्म की ये देखें, मैंने आपको बताया ये MS शीट की भी बन सकती है इस तरह पोल लगा के, लेकिन हमारे जो कि बहुत विंडी एरिया है तो यहाँ पे ये नहीं चलेगी, लेकिन मैंने आपको मॉडल दिखा दिया। अब आ जाते हैं ऑटो फीडर्स। ऑटो फीडर्स ये हमारे जो हैं इनमें 3 चीज़ें होती हैं, कितना टाइम आपने फीड चलानी है, मतलब अगर आपने इसमें टाइमर लगा होता है जैसे हमारी वॉशिंग मशीन्स में होता है,
15 मिनट 20 मिनट डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ द फिश, मतलब कितनी फीड करवानी है। जैसे बच्चा छोटा होता है तो हर आधे घंटे या घंटे बाद फीड करवाया जाता है, या दो घंटे बाद, जैसे हमारा बेबी होता है उसको हर दो घंटे बाद फीडिंग होती है, तो उस हिसाब से इसका टाइमर सेट कर दिया जाता है। एक दफ़ा उसकी ऊपर ये बिन होती है उसको भर दिया जाता है, उसके बाद टाइमर होता है, और साथ में कितनी देर के बाद कितनी क्वांटिटी वो थ्रो करे, ये तीनों ऑप्शन इसमें होती हैं, जो कि बहुत बेहतर है कि हम जैसे जैसे मछली बड़ी होती जाती है उस हिसाब से उसको कंट्रोल कर सकते हैं कि मतलब आफ्टर 10 सेकेंड 15 सेकेंड 20 सेकेंड के बाद 50 ग्राम की फीड थ्रो करेगा, तो फौरन ही मछली जैसे इसकी थ्रोइंग की स्पीड खास आती है उसकी वजह से मछली कलेक्ट होकर इसे कलेक्ट कर मतलब 100% वहाँ से कलेक्ट कर लेती है। तो इस वजह से टाइम कंट्रोल्ड और क्वांटिटी कंट्रोल्ड की वजह से फीड का मैनेजमेंट बहुत अच्छी हो जाती है इसमें। ये नोमैटिक है, ये देखें, ये इसकी बिन पीछे बहुत बड़ी सी उन्होंने बनाई होती है, वहाँ से एयर के ज़रिए यहाँ से फीड कंट्रोल आ रही होती है, लेकिन ये उन सिस्टम्स के लिए है जहाँ पे मतलब 20 30 40 IPRS लगे हुए हैं, तो वो मैनुअली वहाँ पे बंदों के जाना कि एक से दूसरे सेल में भूल ना जाए, तो वो वहीं से कंट्रोल करके वो चला रहे होते हैं, कंप्यूटर से कंट्रोल कर रहे होते हैं, ये भी एक मॉडल है। और आपको ये पीछे एक और चीज़ मैं आपसे शेयर कर लूँ, ये देखें, ये जो हमने मॉडल वहाँ विज़िट किया था, पीछे ये सोलर प्लेट्स हैं लगी, वो जो उनका ओपन एरिया था उन साहब ने उस पूरे ओपन एरिया में सोलर पैनल्स लगा दिए, दिन में अपना सिस्टम भी चलाता था और नेशनल ग्रिड में इलेक्ट्रिसिटी देता था, शाम में इलेक्ट्रिसिटी वहाँ से लेके और अपने नेशनल ग्रिड से, और मतलब वो ऑलमोस्ट ब्रेक इवन पे होता था, यहीं से उसने इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की ओपन एरिया से और IPRS भी चलाए। ये दूसरे आजकल जो आ रहे हैं ऑटो फीडर्स इस तरह के आ रहे हैं, जो मेरे पास भी इंस्टॉल्ड है, ये वो मॉडल है जब मैं चाइना में जब इंस्टॉलेशन के लिए गया था, ये उस वक्त ये हमने खुद इंस्टॉल किए थे, दो दिन हम यहाँ ठहरे थे इस साइट पे और ये हमने खुद इंस्टॉल किए थे, पूरी इंस्टॉलेशन इनके साथ मैंने करवाई थी। ये ऑटो फीडर सॉरी फोर्थ इसका फाइनल कंपोनेंट है एरेशन, ये बहुत लाजमी होते हैं कि ओपन एरिए में पानी, वैसे तो सेलों में से पुश दे के बाहर निकाल रहा होता है, लेकिन जिस साइड से पानी बाहर निकल रहा होता है वहाँ पे वेस्ट काफ़ी निकल रही होती बाहर। अब ये कीप इन माइंड के ओपन एरिया में जो हमारी फिल्टरिंग फिश है उसको हमने कोई फीड नहीं देनी, वो इसकी जो वेस्ट निकल रही होती है उसी पे पलना है, और वो उन्होंने बताया कि मतलब 600 पीसेस पर एकड़ आपने डालने, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, कम भी नहीं होने चाहिए, जो इसको फिल्टर करते हैं। फिल्टरिंग फिश में हमारी सिल्वर कार्प आ जाती है, विगेड आ जाती है, कटला भी है और तेलापिया भी अच्छा फिल्टर करती है, तो जब वो जहाँ से वेस्ट निकल रही होती है वहाँ पर बहुत ज़्यादा मछली फीड की वजह से इकट्ठी होती है, वहाँ पर हमें ये इंस्टॉल करने लाजमी होते हैं ताकि उनका DU लेवल उस स्पेसिफिक एरिए का इनरिच रहे, जो मछली वहाँ पर खुराक के लिए आए और तंग ना हो जाए। ये भी एक मॉडल है, वो पहले वाला पैडल व्हील था, ये जेट मशीन भी इसे कहते हैं, टोरिंग टर्बाइन भी कहते हैं, ये इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, मैंने एक कन्वेंशनल पॉन्ड में लगाया था और ये इंस्टॉल मैंने जून में किया था, दो पैरेलल पॉन्ड थे मेरे, तीन तीन एकड़ के, जिसमें ये नहीं लगा हुआ था वहाँ पे तो एवरेज 2 kg की मछली निकली है, और जिसमें ये लगाया था वहाँ पे 2.5 kg की निकली है, ये एक हेक्टर के लिए एक ही काफ़ी होता है, 2 HP की इसकी मोटर होती है। ये एक और सिस्टम है, ये पानी को एजिटेट करता रहता है, इन बैलून्स के सहारे पे खड़ा होता है, यहाँ नीचे प्लेट होती है, ये देखें, ये यहाँ पे बबल्स बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, ये दरमियान में किसी भी पॉन्ड में या बच्चे, ये नर्सरीज़ में बहुत इफ़ेक्टिव है, वहाँ पे इसे लगा दिया जाता है जिससे पानी एजिटेट करता रहता है, वो जब करंट्स बनती हैं तो नेचुरल एयर में से वो डिज़ोल्व्ड ऑक्सीजन लेवल बेहतर हो जाता है। और इसमें भी इनलेट साइड से थोड़ा पहले हम लगाएं तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। ये पैडल व्हील और जेट मशीन इंस्टॉलेशन जहाँ से उनकी फैक्ट्री में मैं गया था वहाँ की पिक्चर है, इसकी इंस्टॉलेशन मुझे उन्होंने बताई कि कैसे करना। ये 2018 में जैसे कि अभी मैंने बताया था, जंजुआ साहब, जफर साहब और मैं और हैदर कराची से थे, हम तीन लोग IPRS के लिए 4 सितंबर 2018 को गए थे, ये वहाँ की पिक्चर है, यहाँ पे उन्होंने 10 एकड़ में ऑलमोस्ट 10 सेल ही लगाए हुए थे और बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट थे। उस वक्त जब हमने देखा उनकी ग्रास कल्टीवेशन हो रही थी और तकरीबन 1.25 किलो की थी उस वक्त पर सेल,
जो डाली हुई थी उन्होंने स्टार्ट में डाली थी, तो सितंबर में 1.25 किलो पे पहुंच चुकी थी और वो कहते कि हमारी 2.5 किलो तक हो जाएगी, और 6000 पीसेस 2.5 किलो के हिसाब से तकरीबन 16.5 टन पर सेल वो ले रहे थे। ये जैसी चैपल हैं जो इस टेक्नोलॉजी के डेवलपर में से हैं, इनका इंटरनेट पे आपको यूट्यूब पे इनकी वीडियोस भी मिल जाएंगे, इनका मैनुअल भी मिल जाएगा। ज़फ़र साहब हैं, जैनजुआ साहब हैं, ये हैदर फ्रॉम कराची जिनका घरों में आईपीआरएस बन रहा है, मिस्टर जय जो चाइना में आईपीआरएस टेक्नोलॉजी के माहिर हैं, ये उनकी एक साइट पर हम विजिट के लिए गए थे, तो उसको वहाँ की पिक्चर। इसके बाद अब आ जाएँ जी हमारे पंजाब आईपीआरएस, जो मेरी आईपीआरएस वाली साइट है, ये पाउंड उस वक्त तक इस तरह सूख चुका था। ये देखें वहाँ पे, जैसे मैंने बताया यूएस की कॉन्फ्रेंस के बाद मिस्टर फिलिप्स कैंप और मिस्टर मार्क न्यूमैन, वो उनसे रिक्वेस्ट की गई, तो वो ऑल द वे हमारे फॉर्म पे आए थे। मिस्टर फिलिप्स कैंप खड़े हैं, उन्होंने आके इसकी डिज़ाइनिंग करवाई थी, चॉकिंग करवा के और बता के गए थे कि बैफल वॉल यहाँ पर आनी, जहाँ पर अब मेरा आपको आईपीआरएस सिस्टम नज़र आ रही है उसकी रॉ पिक्चर है। फ़ौरन बाद हमने ये मार्च की पिक्चर में हमने उस एरिया को क्लियर किया, डिगिंग की, तो ये तीन सेल बन रहे हैं नीचे। पहले पीसीसी डाली गई जिसको हम उर्फ हमें कच्चा कहते हैं कंक्रीट, और उसके बाद ये मैश स्टील मैश है पूरा बनाया गया और उसमें से पिलर हैं। नेक्स्ट ये वॉल्स बनती जा रही हैं स्लोली स्लोली, जैसे जैसे बनता गया। ये एरिया जो है ये मेरा वेस्ट जो कलेक्ट होकर इधर आती है, सेटलिंग टैंक्स हैं जिसमें से सॉलिड वेस्ट इकट्ठी हो जाती है और वाटर फ्लो होके वापस पार्ण में चला जाता है। ये नेक्स्ट फेज, ये पिछली पिक्चर में आप देख सकते हैं कि उसमें वॉल्स बन गई थी, फिर इसके बाद कंक्रीट के पिलर ये फिलिंग हो रही है, ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। ये मैंने अभी जैसे कहा आपको बताया, इस वेस्ट कलेक्शन एरिया से वेस्ट निकाल के इन सेटलिंग टैंक्स में डाला जाता है, जो ग्रेविटी के साथ पानी मूव करके इस बंद से जाके एंड ऑफ दिस पॉन्ड वापस इसी सेल में डाल दिया जाता है। इसलिए ये पानी ज़ाया नहीं होता, जो वेस्ट कलेक्शन के साथ पानी बाहर निकलता है सॉलिड वेस्ट इन हौदियों में रह जाएगी और सेटल्ड वाटर जो है यहाँ से घूम के वापस आ जाएगा। ये मेरी वही बैफल वॉल है, ये अंडर कंस्ट्रक्शन था तो वो भी अभी बन रही थी उसकी पिक्चर से, सॉरी। ये कंप्लीट होने के बाद प्लास्टर हो गए थे और इक्विपमेंट में थोड़ा सा, जैसे मैंने आपको बताया, कुछ प्रॉब्लम्स आए थे इंपोर्ट में, चूँकि ये पहली दफ़ा इक्विपमेंट पाकिस्तान में आया था तो उसकी ड्यूटीज़ का कुछ इशू था, तो हमें काफ़ी उसके लिए भाग दौड़ करनी पड़ी। तो ये बन के तैयार हो चुके थे और इक्विपमेंट का इंतज़ार किया जा रहा था। ये नेक्स्ट जो है इक्विपमेंट आ गया और ये मेरा इक्विपमेंट सेकेंड या थर्ड रमज़ान शरीफ को पहुँचा था कराची से मुल्तान, तो उस सख्त गर्मी में मैंने, मेरी टीम ने रमज़ान रोज़ों के साथ ये इंस्टॉलेशन की थी। हमें तकरीबन 1.5 से 2 हफ्ते लगे थे, चूँकि पहला सेटअप था तो काफ़ी मतलब छोटे छोटे मसाइल आए उनको टेक ओवर करते करते, तो ये गर्मियों की मई की इंस्टॉलेशन है, कंप्लीट हो गया था और वाटर जब छोड़ना था उससे पहले का ये पिक्चर है। ये एक चाइनीज़ मॉडल है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि ये सोलर प्लेट्स लगाई हुई हैं उन्होंने, यहीं से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके इस पूरे सिस्टम को चला रहे हैं और यहाँ इनके 50 सेल हैं आईपीआरएस 50 आईपीआरएस सिस्टम का ये लोकेशन थी जहाँ हम गए थे। यहीं पे इन्होंने ये सारा न्यूमेटिक फीडिंग होती थी, इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से आ रही होती थी और ये आप पीछे टावर नज़र आ रहे होंगे, नेशनल ग्रिड करीब से गुजर रहा, उसको ये एक्स्ट्रा जो ओवर एंड अबव इलेक्ट्रिसिटी होती थी उसको सेल भी कर रहा था। मतलब दो बिजनेस साइमल्टेनियसली थे, फिश कल्चरिंग भी हो रही थी और बिजली बना के जो इससे ज़्यादा होती थी वो अपने नेचुरल ग्रिड में सेल कर देते थे। ये दूसरा मॉडल है, मैंने अपने वाला जो हमारा था वो तो सीमेंटेड और ब्रिक्स का था। एक नेक्स्ट लोकेशन पे उन्होंने विजिट करवाया था, ये तमाम एसएस की वॉल्स हैं स्टेनलेस स्टील की, उनको सिर्फ फ्लोर दे दिया था इन जिनसे हम इक्विपमेंट लाए हैं, तो इनके पास ये एक्सपर्टीज़ भी हैं कि आपको एसएस का मतलब 2 से 3 हफ्ते में अगर इक्विपमेंट अवेलेबल हो तो ये पूरा सेटअप खड़ा करके दे देंगे। इसी तरह ये फाइबर में है, नीचे वॉल्स जो हैं वो एसएस की हैं और ये एक बहुत बड़ा मतलब मूविंग रिवर की कोई पॉकेट है उसमें बनाए गए हैं, जिस तरह पंजनद पे एक सेटअप बनाया है वहाँ पर ये सिस्टम भी लग सकता है, कंक्रीट ये स्टील की लगा के और ऊपर फाइबर का पूरा प्लेटफॉर्म बना के आईपीआरएस बनाया जा सकता है।
ये पंजाब फिश फार्म मेरे उधर की IPRS की वहाँ की पिक्चर है, फिश फीड पे आई हुई है, जब फीडिंग मतलब ऑटो फीडर से हो रही होती है, इस तरह हेल्दीली सरफेस पे आई होती है फीड लेने के लिए। ये कुछ पिक्चर्स हैं हमारे पास, स्टूडेंट्स फ्रॉम यूएस जंग उन्होंने इसके ट्रेनिंग के लिए आए थे, इसके विजिट किया था, स्टडी टूर था, तो उसकी पिक्चर्स हैं। और उस वक्त हमारी ये तलापिया तकरीबन 800-900 ग्राम की हो चुकी थी, ये उसकी पिक्चर है। फर्स्ट IPRS सिस्टम ऑफ द पाकिस्तान, ये जब रनिंग में था उसकी पिक्चर है। ये अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब 12th जून को हमने इंस्टॉलेशन की थी, ये उस वक्त की पिक्चर्स हैं जब ऑपरेशनल स्टार्ट हुआ था। ये दूसरा सिस्टम पाकिस्तान में जो इंस्टॉल हो चुका है, ये 10 IPRS का सिस्टम है, सॉरी ये 5 गलत दिखा गया, 10 IPRS सिस्टम है जो इंस्टॉल हुआ। इसके बाद दिस इज़ द थर्ड वन, ये इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है, 3-4 रोज़ पहले की ही है, हमारे यहाँ करीब ही एक बन रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता। और चौथा जैसे कि घरों में बन रहा है, वो इस वक्त तक 4 IPRS पाकिस्तान में डेवलप हो चुके हैं, चौथा ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है और विद इन अ मंथ कम्प्लीट हो जाएगा, इसका इक्विपमेंट ट्रांजिएंट में है, वो आ जाएगा, तो ये भी इसी साल ऑपरेशनल हो जाएगा। ये तलापिया फिश फीड पे आई हुई है, उसकी कुछ पिक्चर्स हैं। ये ऑटो फीडर की आवाज़ है, जैसे ही ऑटो फीडर ऑन होता है तो सरफेस पे सारी फिश आ जाती है फीड के लिए। बहुत ही कम होगी, थोड़ी होनी चाहिए, किधर से लिया हमने? ये ऑटो फीडर की आवाज़ है, ऑटो फीडर 10 से 15 सेकंड के बाद फेंक रहा है, देखे पूरी सरफेस में फिश आई हुई है फीड के लिए। इसमें तलापिया वाले सेल में हमारे 16,500 फिश थी 4.5 मरले में, आप इससे अंदाज़ा लगा लें। कन्वेंशनल सिस्टम में हम 700 से 800 पीसेस डाल रहे होते हैं और यहाँ पे इतनी ज़्यादा थी जी। थैंक यू वेरी मच पेशेंटली मेरी ये तमाम प्रेजेंटेशन देखने सुनने का, और क्वेश्चन आंसर अभी बाद में होगा। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया कामरान साहब, तो आप प्रोफेसर भी हो गए। शाही साहब डिक्लेयर कर दीजिए, आपकी दुआएं। थैंक यू, नहीं इज़ गुड। वी डिस्कस्ड अमंग अवर 3 टीम मेंबर्स कि वो विल कवर द वर टॉपिक्स। Can you hear me? I welcome on behalf of the TDF team those who have just joined us. Kamran Saab has already covered a lot. Thank you Kamran to cover a lot about the technology, and he gave a very good orientation about that. I will give you a little bit brief about the background and then we will discuss the outcomes. And yeah, we are on time. एक दफ़ा दूसरी पढ़ लेते हैं। वेल लेडीज एंड जेंटलमैन, अमरन भाई बैठ जाएं। प्लीज हैव ए सीट, पीपल विल सेटल डाउन देमसेल्फ। Thank you.
Should I now? Please let them settle down themselves. As I mentioned in the morning, that rather also Dr. Shafak Fatma have also mentioned, this is a pilot scale project. So accommodate us considering this as a pilot scale project. Kamran have already explained you in detail about the equipment requirements with the good pictorial view. Well, ladies and gentlemen, in his presentation you have seen how the technology revolution, we will say, how step by step technology change according to the need of the region, according to the need of the environment. There is no hard and fast rule that the same technology can perform in a, from A location to a B location. You can adjust and adopt the technology according to your environment conditions. Keep in mind. For those who have joined us just now, maybe a few things will be repeated which Kamran sir have already mentioned, and Dr. Fatma as well. I would call it as a potential game changer in Pakistan aquaculture sector. Last week there was a 2-day exhibition in Hyderabad, and I was one of the speaker invited as a guest speaker. Although it was a livestock, dairy and food, everything was discussed over there, and I was the only speaker on aquaculture. So again, we take every step or every effort to avail the opportunity. When we say we three people, it's a team of three people, and they coordinated very much. Without our coordination, this could not be possible to make a successful story in Pakistan. If Dr. Fatma leads something at some forums more related to the research orientation, if Mr. Kamran discuss with the people, it is more on the ground. If I as a facilitator between these two, I market this technology. So I claim myself, and people recognize me as a sector development expert. Those who are here from the poultry industry, they know me. More than 35 years I've been involved in this sector development in different stages. Aquaculture, we started in back 2010. Need to understand why I always say, if you people remember, why we are here, why we are gathering here, why we are talking about the technology, why? If you remember, the population of Pakistan have crossed 200 million. If you remember, by 2030 and by 2050, there will be a more than 300 million population of Pakistan. If you recall that Pakistan is the fifth or sixth populous country in the world, fine. You people very proud to say that we are the fourth largest dairy producing country in the world, fine. You are comes in top 10 in the wheat, rice. You produce more than 22 million tons of wheat. Again, shortage. You are the seventh largest producer of the rice, I think. Seventh guava producer in the world, fourth, fifth mango producer in the world. But we come in top 10. But not the aquaculture. When I started this sector exploring, so it was really depressing. Per capita consumption is less than 2 kg. I'm talking about fish. And the my senior colleagues from the Department of Punjab Fisheries, they know better than us. They are doing very good job in survey and assessments and statistics. They help a lot to us in understand why and what is the requirement. We are protein deficient country. That is the point actually. And whenever I hold a seminar over here, if you people remember, I
there has been very much excitement with the farmers. Oh, hum kya karenge uga ke big change kahan kidhar ja rahe hain. Yes, there is a requirement, there is a big gap, both gap hai abhi dheere dheere, but don't say ke ji marketing jo, yes we need to channelize things now. Jaise poultry ne kiya organize apne aap, post harvest losses ko humne behtar karna hai aur post harvesting handling jise aap kehte hain supply chain mein cold chain supply, jo ki ab adopt ho rahi hai na, aap log khud system ko karenge adopt. IPRS kahan se mere zehen mein aaya, jis waqt ye 2010-11 se main travel kar raha tha USA aur different universities mein ja raha tha, kyunki mujhe yahan par introduce karane thi, dheere dheere right, rocket science nahi ekdam leke aa jani, to ye cheeze wahan par ho rahi thi. तो मुझे कहा गया कि आप IPRS करा लें. मैंने कहा जी मैंने क्या करना IPRS को, मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा. वो मैडम कायरन का मैं दिखाऊंगा स्लाइड, वो मुझे दो घंटे सर्दी में घुमाती रही अर्बन यूनिवर्सिटी में, वो मैं आवाज़ हार था. मैंने कहा मैं इसके लिए नहीं आया हूँ मैडम, आप क्यों नहीं समझ रही हैं, मुझे तो अभी फार्मर को फीड बताना है कि फीड के बेनिफिट्स क्या हैं फ्लोटिंग फीड के, मुझे तो फार्मर को बेस्ट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस की तरफ लाना है, मुझे तो फार्मर को ये दिखाना है हमने मिल के कि कौन सी स्पीशी हम डाली जाए, हमें तो फार्मर को ये बताना है कि पानी जितना आपके पास दस्तयाब है एक एकड़ वाटर बॉडी में, हम क्या तरीके अपनाएं उस एक एकड़ से हम अपनी पैदावार बेइंतहा बढ़ा लें. मैं लफ्ज़ बेइंतहा का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि ट्रेडिशनली देखें आप प्रोग्रेसिव फार्मर की तो एग्जांपल दे सकते हैं, लेकिन जिस वक्त आप स्टेटिस्टिक पे दुनिया के साथ बात करते हैं, FAO के साथ बात करते हैं, वर्ल्ड बैंक के साथ, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ, इन लोगों के साथ, वो तो स्टेटिस्टिक देखती है ना भाई, क्या आपकी पॉपुलेशन कितनी है, आपके यहाँ मछली कितनी पैदावार होती है, पर एकड़ यील्ड कितनी है, आपकी एवरेज यहाँ पर अब हो गई होगी एक टन पर एकड़, पूरे पंजाब की बात कर रहा हूँ, आपकी सिंध की अभी भी हाफ टन है. मुझे 2, 4, 10, 12, 20, 25, 30, 40, 50 फार्मर की एग्जांपल सिंध की नहीं चाहिए. पंजाब में कितने प्रोग्रेसिव फार्मर होंगे जो 2 से 3 टन की रेंज ले रहे हैं, अभी भी आप दाने जो हैं वो 700 से 800 के दरमियान ही डाल रहे हैं, क्योंकि वो कन्वेंशनल है, उसकी लिमिटेशंस हैं जो स्पीशी इस्तेमाल कर रहे हैं. हम यहाँ IPRS पे भी डिस्कस करेंगे, वाई वी ट्राई टू ऑल्दो इट इज़ एक्सपेंसिव डील, दैट्स वाई HES कंट्रीब्यूट इन दैट, वी शुड डू सम काइंड ऑफ ट्रायल्स टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द जेनेटिक पोटेंशियल ऑफ डिफरेंट स्पीशीज. हमने कामरान साहब को क्यों कन्विंस किया, और आप दोस्तों को भी दिखाना है, क्योंकि चाइना में तो हम ग्रास काप देख के आए थे, वो तो पाल ही थे ग्रास का, हम भी मोटिवेट हो गए, हमने डाल देनी है. अभी कुछ गुफ्तगू होगी पंजाब फिशरी डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट और एकेडमिया के हवाले से कि जी वो हमारे साथ क्या बीती, हम डिस्कस करेंगे. रहू जी हमने छोड़ ही नहीं सकते, ना छोड़ो, मना कौन कर रहा है, लेकिन उसने हमारे साथ क्या किया बिहेव. हम तलापिया को भी डिस्कस करेंगे आपके साथ, उसने कैसा बिहेव किया, पोटेंशियल कितना था, क्या कर सकते थे, क्यों नहीं कर सके. ऊपर ही हम कन्वेंशनल जो फार्मिंग कर रहे हैं, आप हर दफ़ा हार्वेस्ट करने के लिए ड्रेन करते हैं पॉन्ड को. हम इसको लाए हैं इसलिए कि हमें 3 से 3.5 साल तक इसके पानी को नहीं ड्रेन करना है. क्यों जी कामरान साहब, यही हुआ चाइना में, क्यों जी जबर भाई क्या हुआ, यही हुआ ना चाइना में, उन्होंने कहा जी मैं तो 3, 3.5 साल तक नहीं पानी तब्दील करता. और क्या पूछा था मैंने उससे फ़ौरन एक सवाल, उन्होंने कहा जी, मैंने कहा जी आप फर्टिलाइज़र डालते हैं फर्टाइल करते हैं, एक दफ़ा कर देते हैं बस शुरू में जब पॉन्ड की प्रिपरेशन होती है, दे डोंट नीड दैट. अब वो डाइजेस्ट नहीं हो रहे थे, हमारे एक और भी दोस्त गए थे चट्ठा साहब, वो डाइजेस्ट ही नहीं उन्हें हो रहा, वो फ़ोन कर रहे थे पीछे से, कहते जी मैं तो बेशुमार खाद डाल रहा हूँ. तो मैंने कहा हाँ तो ग्रीन पॉन्ड हो के इतनी ज़्यादा LG होती चली जा रही है कि आपके DO के मसले खड़े हो रहे हैं सुबह 4 बजे 3 बजे, आपको किसने कहा था कि इतनी LG भी कर लो. फिर कहते हो जी मुझे मेरी ऑक्सीजन कम हो गई है, तो रात को कहाँ से दोगे ऑक्सीजन इतने बड़े पॉन्ड को, कह रहे जी मैंने तो 8-8 एकड़ के और 20-20 एकड़ की झील पाल रखी है. मेरे वक्त से ये कहने का, ये जहन में रखिएगा जो मैं बात कर रहा हूँ, हम जो रिज़ल्ट आपसे डिस्कस कर रहे हैं कि 3, 3.5 साल तक पानी नहीं हमने तब्दील करना. अब आ गई इन्वायरमेंटल इशूज़ को एड्रेस करने की बारी, दुनिया में क्या हो रहा है. अब ये एजेंसीज जितनी इन्वायरमेंट की आपके पीछे पड़ जाएंगी, आप फिशरी डिपार्टमेंट के दोस्तों से पूछें ना आप कितना प्रेशर है इनके ऊपर, वाटर स्केयरसिटी का कितना बड़ा मसला है. अगली जंगे ही आप लोग खुद दोस्त बात करते हैं कि जी पानी पे होनी है कि इंडिया हमारे साथ क्या कर रहा है, वो भाई सब कर रहा है, अमेरिका भी करेगा, सब करते हैं, सब अपने घर को बच्चों के पेट पालने के लिए आप पे डाका डालेंगे लूटेंगे कुछ भी करेंगे, भूखा आदमी क्या नहीं करेगा. कीप टू अंडरस्टैंड
हम पानी कितना ज़ाया कर रहे हैं, हमें पानी को इस्तेमाल करना है। एक एक कड़ का पानी जो अभी मेजरमेंट बता दी ना इन्होंने, कामरान साहब ने, इसको जेहन में रखिएगा, थोड़ी सी ना रूल ऑफ थम्स भी बता दी हैं। ओके, वेरी करता है 2 से लेकर 2.5% ऑफ दी 1 एकड़ वॉल्यूम ऑफ द वाटर, लेकिन जेहन में रखिएगा जो उन्होंने कुछ मेजरमेंट्स बताई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसको टच करूँगा कि वाटर जो वाइट वाटर उन्होंने बताया तो वो कहाँ था, तो अभी ये लगा हुआ है वाइट वाटर, ये लगा हुआ है जी, ये देखिए, ये लगा हुआ वाइट वाटर, ये तो इतनी बड़ी हमने पिक्चर लगाई है या अपनी मार्केटिंग के लिए मॉडलिंग के लिए नहीं लगाई भाई, लेकिन इतना तो क्रेडिट लेंगे ना कि एक टीम काम कर रही है, तो तीन बंदे हैं रात दिन मेहनत कर रहे हैं, और मैं इनको क्रेडिट देता हूँ मैडम को, एकेडीमिया को, फीमेल्स का निकलना बाहर बड़ा मुश्किल है, एंड शी टुक दी करेज। पाकिस्तान की वाहिद मेरा ख्याल, मैं चैलेंज करता हूँ कि जितनी फीड मिल लगी हुई है, मैडम ने सिर्फ एक फीड मिल अभी तक विजिट नहीं की, डॉक्टर साहब आपकी वो रेंज में नहीं आ रही थी, बाकी सब दोस्तों की फीड मिल मैडम ने विजिट कर ली है, जितने बड़े बड़े पॉन्ड्स हैं मैडम ने विजिट कर लिए पाकिस्तान के अंदर, ये नहीं कि एकेडमिया घर में बैठी हुई है। मैंने कहा मैडम अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात है तो फील्ड में निकलना पड़ेगा, मैडम ने जाके श्रिंप फॉर्म भी देख लिया मॉडल का, और ठट्ठा में घारों के अंदर मैडम ने लेक्स भी देखी हुई हैं, मैडम फील्ड में पहले लेके गया इनको, दिखाया है कि हर जगह के कुछ मसले मसाले, तभी तो एकेडमिया अपनी रिसर्च को डेवलप करेगा अकॉर्डिंगली टू एड्रेस दी नीड ऑफ दी इंडस्ट्री। ऐसे तो नहीं ना घर में बैठ के बस डेटा बना देना, वो जो सही साहब को लगाया हुआ रात दिन इनको असिस्ट करने के लिए, ये तो फार्मर तो करता है, वो भी ट्रेन हो रहा है, क्योंकि जो मैंने फीडिंग पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लड़के लड़कियाँ ट्रेन किए हैं, वो सबके सब एडजस्ट हो गए हुए हैं, तीन तो आपके डिपार्टमेंट में लगे हुए हैं। अब आता हूँ मैं आगे, वाई इस गेम चेंजर, मैं इसे नाम दे रहा हूँ, लेकिन एक और गेम चेंजर था पहले, इस टेक्नोलॉजी से पहले एक और गेम चेंजर था, वो ये था, जब फीड ही नहीं थी पाकिस्तान में तो सेक्टर ने कैसे डेवलप होना है, दैट वॉज द मेजर बॉटलनेक। जो मैंने सुबह एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री दिखाई तो जाहिर साहब जो देन दी CEO उस वक्त के थे, उन्होंने क्या कहा कि इट वॉज ए मेजर बॉटलनेक, कि फ्लोटिंग फीड थी ही नहीं, हमारे दोस्त यहाँ बात ही नहीं करते थे, पोल्ट्री की डाल लेते थे। मैं आऊँगा जब शाही साहब के साथ, इन ग्रुप के साथ हमने किया था कि ही वॉज वन ऑफ द वेरी प्रोग्रेसिव फार्मर, अपनी होमिक्स बनाते थे, मैश फीड बनाते थे, वो कहते जी मेरी तो इतनी खा के और मेरे इतने पैसे लगते हैं। हमने इनके साथ भी बड़ी नेगोशिएशन की और फिर उनको इमोशनल ब्लैकमेल करके हमने कहा जी एक पाउंड हमें दे दें, बाकी भी आप डालिए। तो आगे क्या चला सिलसिला वो बात करेंगे। तो ये पहला मेजर मैं कहूँगा गेम चेंजर है, फीड इंट्रोड्यूस कराना, वी ब्रिंग द एस्टैब्लिश द फर्स्ट फीड मिल इन पाकिस्तान 18th June, आई स्टिल रिमेंबर द डेट, 18th June, स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट F16 जिस तरह आपका होता है, स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट है ये, E350 मॉडल है, एक्सोटेक का सब्सिडरी ऑफ द एक्सट्रीजन टेक्नोलॉजी है ना USA की, चाइना सब ने सब इन्हीं को कॉपी किया हुआ है, जो आपकी चाइना के इक्विपमेंट्स है वो इसको कॉपी करते हैं, जो थोड़ी सी इंजीनियरिंग को जानते हैं, जो रिवर्स टेक्नोलॉजी को जानते हैं, दे डू अंडरस्टैंड कि वो कितने स्टैंडर्ड्स की क्वालिटीज़ बनाते हैं, मेटलर्जी को जो समझते हैं थोड़ा बहुत, वो समझते हैं कि जी क्वालिटी का कितना रोल होता है। F16 हम क्यों लेते हैं, क्यों है पागल हुए होते हैं F16 के पीछे, और चाइनीज़ वर्जन जो है वो उनका कुछ कुछ है उसके अंदर। चलिए हम आगे चलते हैं, सेकेंड गेम चेंजर वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, वो जी पहले तलापिया इम्पोर्ट की उन्होंने उस ज़माने में 4 रुपये की, 7 रुपये तक भी दी, और आधी मर जाती थी तो 14 रुपये का उसको फ्राई पड़ा थाईलैंड से। फर्स्ट ईयर तो क्योंकि मजबूरी थी, सेकंड ईयर हमने जनाब भाई शाही साहब और जावेद भाई को जब USA 2013 में लेके ये फीड मिल लगाने के लिए गए थे ट्रेन, उन्हें 12वें दिन फिर उन्होंने कह दिया था, मैंने कहा जी आप हैचरी लगाओ, और उन्होंने फिर 13वें दिन खुद ही कहा उन्होंने कि हाँ यार जो है ये हम हैचरी का हमारा बैकग्राउंड यही है, हम यही काम करते हैं। सेकेंड गेम चेंजर जो था वो तलापिया हैचरी इन प्राइवेट सेक्टर, द फर्स्ट हैचरी ऑफ तलापिया इन प्राइवेट सेक्टर। बाद में पंजाब फिशरी ने 2 अपने प्रोजेक्ट जो है ना PC1 किए थे, वो भी मुझे याद है किस तरह वो हुए थे, शाहनवाज बदर साहब थे सेक्रेटरी आपके, जब केविन फिट्समैन आया मीटिंग की, अप्रूव किया गया उस पर डायरेक्टर आपके इफ्तार कुरैशी साहब थे, बाद में वो DG बने, उसी मीटिंग में बैठे हुए थे, तो PC1 किस तरह बने, रिकमेंड हुए मकसद, तो इट्स गुड। हम चाहते थे कि पैरेलल होना चाहिए, एक वक्त आएगा कि प्राइवेट सेक्टर की एक हैचरी नहीं कर पाती है तो आप पब्लिक सेक्टर की हैचरी भी तो R&D करें ना, वो कब तक ब्रूड स्टॉक मंगाएंगे, पब्लिक सेक्टर का काम है कि वो क्वालिटी का ब्रूड स्टॉक लोकली प्रोड्यूस करके दे दे। फिर सेकंड हैचरी प्राइवेट सेक्टर में लगी, जो मेरे लास्ट बैच का FRO ट्रेन हुआ था अजीम, उसने लगाई, एक FRO जो PhD भी कर रहा है उसने भी एक छोटी सी अपनी काम शुरू। तो ये 2 मेन गेम चेंजर मैं क्लेम करूँगा। तीसरा
IPRS. क्यों करते हैं डिस्कस भाई, मैं क्यों कह रहा हूँ कि वो गेम चेंजर होगा? मे बी अभी कुछ दोस्तों को नहीं आएगा समझ में, उस वक्त भी नहीं आता था जब मैं फीड की बातें किया करता था, हैं? और ये इतनी कहाँ से प्रोडक्शन आ गई भाई? किसी ने वो चुड़ा मछली देखी नहीं थी 100 ग्राम से ऊपर? सिंध में दया कहते हैं बाबा कहाँ से आ गई, छोड़ यार बाबा दया आए तो 70 ग्राम 80 ग्राम 700 ग्राम की जब हमने 31 अक्टूबर 2012 में हार्वेस्ट और डेमो की थी समीउल्लाह साहब के फॉर्म पे, जब जाल बाहर निकला था और जब इनके फॉर्म के ऊपर हमने 7000 डाल के और वो जो निकाला था हमने, वो जो जाल बाहर निकला डॉक्यूमेंट्री में, लोग मानते नहीं थे यार 2 साल की रखी होगी, आई मी मार दें, सुन रहे थे, ओवरहेड कर रहे थे, हमारा सारा डेटा था, एफ आर होते सब कुछ था, विनो हम इंजॉय कर रहे थे, लेकिन उससे कॉन्फिडेंस बढ़ा। आरती ने यही कहा था ना कि जी इतनी बड़ी हमें 1 किलो की 700 ग्राम से ऊपर की दे दें आप तलापिया और हम खरीदेंगे, काम शुरू हो गया। एनी हो, ये कैसे मतलब IPRS, दिस इज एडवांस ट्रेनिंग टूर इन आबा यूनिवर्सिटी 2012-13। डॉक्टर कारन अभी रिटायर हो गई हैं, डायरेक्टर थी उसकी। अब ये मुझे वो दिखाती फिर रही थी कि जी ये अपना, मुझे वो असल में वो इनक्रेज ये करना चाह रही थी कि आप इसको इंट्रोड्यूस करा दो डायरेक्टर। तो मैं उस वक्त नहीं हो रहा था इसलिए कि मुझे पता है अपने फार्मर्स की कैपेसिटीज़ का, अभी अंडरस्टैंडिंग का, जब तक फीड को यूज़ ही नहीं कर रहे हैं तो मैं, ये तो सारी फ्लोटिंग फीड की गेम है और ये प्राइवेट सेक्टर के साथ इन्होंने मिलकर टेक्नोलॉजी डेवलप की और ये उस वक्त सारा उन्होंने मेंटेन कर रहे थे। इसमें मैं कोशिश करता हूँ, ये छोटा सा एक और देखें, रेटर है ये, मैं कोशिश करता हूँ प्ले होते उस वक्त उन्होंने पैडल, आपको पैडल भी यूज़ कर रहे हैं आप जो आप रेटर उसके ऊपर काम हो रहा है। ये देखिए इससे काम होगा, यूनिवर्सिटियों के जो काम है ना R&D प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर डेवलप करके हैंड ओवर कर देना, कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है, प्राइवेट सेक्टर पैसे देता है यूनिवर्सिटी को, बाजवा रिसर्च हो जाती है सक्सेसफुल, बाजवा नहीं होती। अभी इन्होंने आपसे ना वाइट वाटर की बात की, वाइट वाटर की, हेलो आ रही आवाज़? हेलो जी, वाइट वाटर की जो बात की है ना अभी कावरन साहब ने, ये देखिए और ये वो वाइट वाटर जिसका एंगल वो बता रहे हैं, ये वहाँ पर ये फ्लोटिंग IPRS है अभी जो इन्होंने एक बात की है। यस, अभी हमने सीमेंटेड किया है, आगे चलते हैं। अब फ्लोटिंग का कॉन्सेप्ट भाई, बात जगह नहीं सीमेंटेड कर सकते आप, वॉल्यूम कम आ रही है आवाज़, जमील अब आ रही है, चलें इससे गुजारा। तो मकसद ये है कि ये फ्लोटिंग है, हो सकता है वो कामयाब ना हो पहली दफा में 2-3 साल में, क्योंकि जब रिसर्च कर रहे होते हैं ना आप, डेवलप कर रहे हैं कोई टेक्नोलॉजी, वो फिर अगले साल, फिर उससे अगले साल उसमें जो भी इश्यूज आ रहे होते हैं इसको रिजॉल्व करते हैं। जमील इसका मसला हल करो भाई, ये देखिए आप, मैंने क्यों इसे गेम चेंजर कहा, नंबर 3 याद रखिएगा बेटा, ये तार है, तार का भी मसला नहीं सर, ये आप अब ठीक है, अब मैं क्या करूँ, जल्दी कर दे भाई, टाइम नहीं है, मैं बहुत ले रहा हूँ टाइम। फीड 2 तलापिया इंट्रोडक्शन, 4 गेम चेंजर, सॉरी 3 4 मैं इसलिए मुझसे निकल गया कि गेम चेंजर शिप आ
अब एशियन कल्चर होगा तो रेवोल्यूशनाइज कर देगा, यानी क्योंकि एक्सपोर्ट तो सबसे बड़ी हॉट हॉट केक है। किसी दोस्त से मुझसे कहा था वो मैं बताऊँगा कि वो कह रहे हैं बताऊँ के तुरंत ही जा रही है मजा जा रही है उठाया जा रहा है नहीं जा सकते बताऊँगा मकसद ये कह रहे हैं। उसके बाद में अभी जो कामर भाई बताए चाइना लेने के तो उसमें मुझे दूसरे इशू आए थे, जब मैंने टीम वन बनाई थी एक टीम टू बनाई थी, एक अगस्त में गई थी और एक 4 सितंबर को गई थी, और अपना पहले ट्रिप का फ़ायदा हुआ था कि लेसन लर्न किया, दूसरे ट्रिप में अपना खाना जो है ना सर एल्युमिनियम फाइल में पैक करके लेके गए थे। ये देखिए सॉरी सॉरी सर ये भी एक हुआ है, अभी बताया मैडम ने आपको कि चाइना ने सबसे पहले अडॉप्ट की और ये भी अमेरिकन सोयाबीन एसोसिएशन को ही क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इस तरह इंट्रोड्यूस कराना शुरू किया, फिर यूएस सोयाबीन एक्सपोर्ट काउंसिल बन गया। 16 तक का है, बहुत तेज़ी से ही है। अच्छा वहाँ हमने एक चीज़ और नोट की, पहले हमने एक विज़िट किया था कामरान साहब आपको याद हो, ये फीडर की जो बात की इस पर भी डिस्कस करेंगे, आदमी लर्न करता है ना सर, अब ये इतनी ज़्यादा फीड लेबर बैग उठा उठा के जा रही है देने के लिए, वो थक गए वो लोग यार जाके मैनुअली डालते हैं, फिर उन्होंने कहा ये फीडर में डाल दो, अब फीडर को भी भरने के लिए फिर बंदा जा रहा है ले के गर्मी में और सर्दी में भी, और फिर वही जितने बंदे चाहिए फीड की रिक्वायरमेंट बढ़ गई, अभी जो डेंसिटी बताई हम भी आगे डिस्कस करेंगे, अब क्या करें। फिर एक और यूनिट पे गए, उन्होंने कहा जिसको ऑटोमेटिक कर दो टाइमर लगा दो, उन्होंने कहा यार ये भी मुश्किल काम है और कुछ करो यार। वो एक साहब ने 50 मैडम चली गई 50 उसने सेल लगाए हुए थे कंस्ट्रक्शन कर रहा था, फिर उसने साइलोज लगा दिए दूर ताकि फीड बल्क में आए साइलोज में चली जाए, उसने न्यूमेटिक पाइप डाल दिए कि हवा से न्यूमेटिक स्प्रे हो, एक उन्होंने दिखाया था ऐसे करके निकला हुआ था पाइप से ना तो स्प्रे करेगा, तो आदमी लर्न करता है जब मास स्केल पे आप जा रहे होते हैं। लेबर ने नहीं ये करना क्योंकि जब इन्होंने कहा कि जी लेबर कम इस्तेमाल होगी मोर मैकेनाइजेशन की तरफ आप जाएंगे, ये मैडम बात कर चुकी हैं, बाकायदा हमने 4 अगस्त को इसको फॉर्मली इनागुरेट कर दिया था, दी शॉर्टेस्ट टाइम ऑफ पीरियड के अंदर पहला HEC का TDF का प्रोजेक्ट इनागुरेशन हुआ कमर्शियली इन हिस्ट्री ऑफ HEC, वो HEC के दोनों डायरेक्टर तशरीफ लाए थे, आज भी आना था उन्होंने नहीं आ सके इस्लामाबाद से क्योंकि थोड़ा सा शॉर्ट नोटिस हो गया, मैं ही वॉज सो सरप्राइज कि क्या किया है इन्होंने, मकसद एकेडीमिया में तो इतनी जल्दी उन्हें 6 महीने तक नहीं कोई पहली रिपोर्ट आती उनके पास, ये हम 2 कदम चले हैं क्योंकि लिमिटेशन होती है एकेडीमिया की भी ना। ये IPRS टेक्नोलॉजी ये बात कर चुके हैं, लेकिन उन दोस्तों के लिए जो अभी तशरीफ लाए हैं कि रवायती तालाब कल्चर, मैंने उर्दू में ट्रांसलेट करने की कोशिश की है मैडम की मदद से, रेसवेज केज कल्चर और रेस कलेक्टिंग रीसर्कुलेटिंग एक्वा कल्चर सिस्टम को थोड़ा सा मिला लें आपस में तो उसको हम कह देते हैं कि जी ये केज IPRS है इन पॉन्ड रेसवेज सिस्टम है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो इसमें ना जो वो बात कर रहे थे कामरान साहब बहुत इम्पोर्टेंट फीड तो दे दिया हमने बड़ी कैलकुलेट करके फीड दे दी, अब आप सप्लम कर रहे हैं चार्ज हो रहा है इतनी बॉडी वेट है इतनी मिलान इतने परसेंट वेट और भी बॉडी वेट करते आप धीरे धीरे कम कर यही होता है शुरू में आपकी प्रोटीन 30% की होती है 30 से आती है आपकी 28 से आती है ऐसा ही होता है फिर 26 पे आते हैं जैसे चिकन में होता है जो बेस फ्लेक्शन है ये सिस्टम सॉलिड बेस उस बात अप्रॉक्सीमेटली 70% आपका जो वेस्ट है ना जो फीड का जो खाते हैं उसका पूरा निकलता है मेरा तक 70% स्टीम करके सक करके उसको कनेक्शन और ये जो बनाई होती है जिसे आप कहते हैं मुर्गियों में डाल देंगे सेगमेंटेशन होगी धीरे धीरे वो बैठना शुरू करेगी पानी निकालता जाएगा हम बाहर निकाल अगर 30% वेस्ट चला जाए बाहर तो आपकी मैंने एक बात की इस ओपन पॉन्ड है ये ओपन पॉन्ड अब 600 में मैंने मैक्सिमम बताया कोई बात नहीं 300 से 600 तक वो स्पीशी डाली जाए जो वाटर फिल्टर मैडम बोल सी होती है राइट
आप किसने जो फिश पड़ी है उसको फीड देने की कोई जरूरत नहीं, तो है थोड़ी बहुत फीड लीच आउट भी करती है 100% अभी आप पहले ही कर पाएंगे, प्रैक्टिस हो जाएगी। हमारे टारगेट यह है कि 99.5% फीड खा जाए, मछली 0.5 भी खा जाएगी, लेकिन जो वेस्ट जा रहा है उसकी वजह से जो आप पॉन्ड में कल्चर नहीं कर रहे हैं तो उसकी वाटर क्वालिटी को भी मेंटेन कर रहे हैं। मैडम ने बताया पैरामीटर्स पीएच, डीओ, टेम्परेचर और सही साहब की ड्यूटी लगी हुई है गर्मियों में भी सर्दियों में 6 times out of 24 hours, फिर धीरे धीरे 4 times कि सुबह का डीओ क्या है, उसकी पीएच क्या, उसका टेम्परेचर क्या, मिनिमम मैक्सिमम के 2 सालों में तो बाहर निकलाए होते हैं एक अंदर एक बाहर, तो सारा क्योंकि इनको साइंटिफिक डेटा वगैरह को तो पकड़ लेंगे। यदि ये इस टेम्परेचर पर ये रिस्पॉन्ड कर तो फीड को भी खाएंगे तो ग्रोथ नहीं आएगी, तो प्रोटीन क्वालिटी में क्या हुआ है, अमीनो एसिड प्रोफाइल पर क्या इफेक्ट पड़ा है, फैटी एसिड्स पर क्या पड़ा है, वो सपोर्ट चाहिए इनको पूरे उसकी टेम्परेचर। और हमें फार्मर को गाइडेंस होती है यार ये क्यों नहीं खा रही थी, टेम्परेचर तो नहीं आई था भाई, टेम्परेचर इन्वायरमेंट में आपका चला गया 40 पे 42 पे 45 पे, फिश बाहर आती है उसे थर्मल शॉक मिलता है बाहर, वो फीड के लिए आती है मुंह खोलती है थर्मल शॉक तो नीचे बाटों में जाके बैठ जाएगी। IPRS जो वाइड सिस्टम ये जो है वीडियो दिखाऊंगा उसमें आपको जो मछली दिखाना चाह रहे थे साफ नजर आएगी कैसे उसके पास आती है जहाँ पे उसको हवा मिल रही होती है, ये बहुत हेल्प करता है उसके अंदर। फिर इसके बाहर भी जो इन्होंने अभी बताया था कि हमने यहाँ सिस्टम लगाया था वेजिटेबल सर्कुलेट करने के लिए, पैडल व्हीलर के जरिए हम पानी को स्लोली स्लोली सर्कुलेट भी कराते हैं, ये बता चुके हैं। ये है वो आसान, अगर मैं जुबान में कह दूं कि IPRS क्या है, आसान सा सिंपल डेफिनेशन तो ये एक्सटेंसिव प्लस वाइड इंटेंसिव एंड इंटेंसिव इज इक्वल टू IPRS। दिस इज पॉन्ड जिसे आपने ओपन पॉन्ड कहा, जिसे आपने ये बैटल कहा, ये वाइड पॉन्ड तो लगे हुआ आपके पास राइट सर, ये आपका ग्रेस मेंशन सिस्टम है, ये होती है और हम सिस्टम डेवलप कर रहे हैं क्योंकि हमें रिसर्च के लिए इस पर काम है, पाकिस्तान सेक्टर कल भी होगा कि हम ये सिलेक्शन करके देखेंगे इसका रेशो फीड के साथ का रेशो करके, बड़ा मुश्किल काम है फीड के अंदर तो काम करता है, पता है फिश का चिकन का हो जाता है, अंडे मुर्गी का हो जाता है, कलेक्ट कर लेते हैं पीसीस को, मछली पानी के अंदर है पानी के अंदर पीसीस है उसका कलेक्ट करना थोड़ा, फिर अच्छी बात यह है कि ऑर्गेनिक मेटल आपको फर्टिलाइजर मिलेगा, याद रखिएगा इस बात को, ऑर्गेनिक वो जो है आपने जो तो सब्जी उगा ली ऑर्गेनिक ले कर सकेंगे आपको बड़ा ही इलेक्ट्रिक मिल जाएगा, आप उसका फ्लैट टेस्ट करा लेंगे, उसका प्रोफाइल निकाल लेंगे, उसके बाद अकॉर्डिंगली उसे यूज कर लेंगे किस सब्जी पे या किस फल पे इस्तेमाल कर सकते। पॉइंट इज दिस, इन्होंने फीडर की बात की, यहाँ जब फीड देते हैं सही साहब क्या टाइमर था उसका, थैंक यू, 5 सेकंड का गैप से भी है, 7 सेकंड पे भी है और 19 पे भी 15 भी, मैंने एक दिन से कहा क्वान्टिटी भी आप देखो कि एक जो इंसेक्ट की हुई है क्योंकि हमने एक फीड देनी है, ये जो पहला फीड आ रहा है ये 100 kg का है, ये कितना 125 kg का है, ये 100 kg, अब फीड कलेक्ट कीजिए, हमें तो 3 टाइम पे फीड देनी है लेकिन टाइमर लगा दिए 12 घंटे या 14 घंटे के अंदर, तो फ्रीक्वेंसी जो उन्होंने बात की थी ये भी आसान नहीं है, आपने कैलकुलेट करना है कि कितनी फ्रीक्वेंसी और एक फ्रीक्वेंसी में कितनी फीड आ रही है, 50 ग्राम से 350 ग्राम तक वो शट करेंगे, अब आपने कैलकुलेट करना है इसको, और ये नहीं कि बस हमने लगा दिया नहीं खा लेगी थोड़ी, मैं तो बड़ी कैलकुलेटेड फीड देनी है। तलापिया को इसलिए तो निकनेम दिया गया है कि वो एक्वेटिक चिकन है, यानी कि पानी का ब्रॉयलर, और इसका काम है फीड खाए और फरबा हो जाए, मोटा हो जाए ब्रॉयलर की तरह इस सिस्टम में। ये 5 पॉइंट जहन में रखिएगा क्योंकि सस्टेनेबल एक्वाकल्चर के लिए, अब ये सस्टेनेबल पूरी दुनिया में चल रहा है, सस्टेनेबल डेयरी, सस्टेनेबल फूड, सस्टेनेबल आपके बेकिंग इंडस्ट्री, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, तो भाई ये भी तो इसकी ये 5 चीज़ें जो है ना आपको हेल्प करेगी कि मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ दी लैंड,
अब जेन में रखिए यार मेरे पास इतनी है भाई, किसी के पास 10 एकड़ है वो क्या कर सकता है उसको? वो कहता जी मैं तो 300 एकड़ का हूँ भाई, मुझे नहीं चाहिए 300 एकड़, मुझे तो 10 एकड़ भी दे दीजिए और प्रोडक्टिव हो जाएगी उसके अंदर, मैक्सिमम यूटिलाइज कर लीजिए। रिमूवल ऑफ द ग्रेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप जब भी हार्वेस्ट करते हैं कन्वेंशनल सिस्टम में आपको पूरा पॉन्ड ड्रेन करना होता है, पानी ज़ाया हो जाता है दरियाओं से जो भी लेते हो या ज़मीन से लेते हो भाई, कहीं से भी लोग पानी तो ज़ाया कर रहे हैं, जो 200 फुट पे मिलता था वो 600 फुट पे चले जाता है। जीरो डिस्चार्ज ऑफ वाटर जो मैं बात कर चुका हूँ पहले, लीस्ट पोल्यूशन ऑफ दी वाटर रिजर्व बहुत इंपॉर्टेंट है। वाटर रिजर्व से मीन क्या है? जब आप ये ड्रेन करेंगे पानी पॉन्ड का कहाँ चला जाता है, ड्रेन सिस्टम लगाते हैं ना वो फिर दरियाओं में ही जाता होगा कहीं, या किसी जगह आपने छोटा सा जो बनाया होता है वहाँ भी वो पोल्यूशन तो होती है, उसकी हमें नहीं चाहिए, हमें उसे यूज कैसे कर, और यूज ऑफ दी वेस्ट ऐसे ऑर्गेनिक में ही होगा जो मैं डिस्कस कर चुका हूँ आपसे। ये डिस्कस करती है, मैं थोड़ा सा इसलिए इसको रिपीट करने लगा हूँ, जो दोस्त थोड़ी देर बाद आए हैं, मैंने कुछ 5-10 दोस्त थोड़ी देर से आए हैं, तो फिश कन्फाइनमेंट एक रेस फेज में 220 उन्होंने क्यूबिक मीटर आपको बता दी जो हमने बनाई थी, 7 से 8 महीने तक डेफिनेटली आपके पास विंडो ही इतनी है पंजाब में, मार्च से लेकर अक्टूबर तक ही है ना सर विंडो कामरान साहब, टेम्परेचर जो है इस दफ़ा टेम्परेचर हमें 27 नवंबर को 28 नवंबर के पास जाके फीड खानी मछली ने दिक्कत कर दी थी टेम्परेचर, तो विंडो कितनी हुई 7 से 8 माह। बायोमास ऑफ द हार्वेस्ट जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने ये पायलट प्रोजेक्ट किया था आगे जाके एकदम ही कह रहे थे 35 kg जो है पर क्यूबिक मीटर हो, बट फर्स्ट ईयर एंड वी आर गोइंग टू डू इट बाय थॉट थ्री स्पीशीज नेवर हैव बीन हैपन इन पाकिस्तान बिफोर इन आईपीआरएस, सो वी ट्राई टू अवॉइड द हाई लेवल ऑफ द रिस्क। तो बताऊंगा इसको समझिएगा, जिसमें आप कमर्शियल पे चले आते हैं और ग्रीन पॉन्ड नहीं कर रहे हैं तो डोंट गेट कन्फ्यूज, क्योंकि वो तो आपने पहले तो जो ट्रायल किए थे जितना आपने रिपेयर किया था वो 1.1 FCR भाई सप्लीमेंट आप ग्रीन तो कर रहे थे पॉन्ड पे, अब यहाँ तो नहीं कर रहे ना, अभी कमर्शियल एटोटली फीड पे खिलाना है, सप्लाइजर को फीड पे खिलाना है, तो एक बात और याद रखती है मेरा झगड़ा सबसे इनसे आप समझ जाए भाई, जब आप बैलेंस फीड दे रहे हैं ना इतनी महंगी फीड दे रहे हैं आपको कुछ सप्लीमेंट देने की जरूरत है, कोई पानी में वो बैठा दे देती स्ट्रेस पड़ गए तो फीड वाले की जान है, उसे कहेंगे जी फॉर्मुलेशन चेंज करें अकॉर्डिंग टू दी एनवायरमेंट कंडीशंस अकॉर्डिंग टू दी हेल्थ ऑफ माई फिश, वो हेल्प करेगा आपको सबसे ज़्यादा, क्योंकि फीड में बाइंड कर जाएगी, कुछ खाएगी वो टैबलेट में, कोई दवाई भी होगी, कोई सप्लीमेंटेड उन्होंने कुछ बढ़ाया भी होगा विटामिन सी एंटी स्ट्रेस, तो पानी में नहीं दे सकते आप विटामिन सी, ये कोई मुर्गी नहीं है कि वो पी लेगी डिप डिप करके ड्रिपर से, तो फीड के अंदर जो कुछ लें वो फीड में इनके साथ मिलकर जो भी फीड बनाते हैं उनको गाइड करें ऑफ दी बैठे 1-to-1 कि यार ये इश्यूज़ हैं इसको ज़रा आप हेल्प कर दें, वो एक जो नेक्स्ट बैच होगा उसके अंदर वो अकॉर्डिंग टू फॉर्मुलेशन चेंज कर देंगे। ये एडवांटेजेस सब बात कर चुके हैं, केमिकल से जान छूट जाती है, ये कंस्ट्रक्शन ऑफ दी फर्स्ट IPRS हो गया। अब मैं आ रहा हूँ धीरे धीरे उस तरफ, ठीक है सॉरी मैं समझा मेरी स्लाइड गायब हो गई है, मैं तो वो होने लगा था, इतनी मेहनत से हमने रात दिन एक कर करके बनाई है, इतना डेटा इकोनॉमिक्स का और वो सारा लिखा जाता है, आपको तो पता ही शायद भाई आपके साथ भी 4 रातें लगाई थी मैंने, क्योंकि सारा टेबुलेट करना अखराजात ये वो, तो मैं तो थोड़ा सा वो हो गया था। जस्ट टू जो दोस्त बाद में आए हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बाद एक छोटी सी निकाल के आपको पूरी जो खाती है कितनी कितनी हमने स्टॉकिंग की, कितनी यील्ड आई, कितनी FCR बनी, क्या इकोनॉमिक्स आई, क्या ROI, ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। जस्ट टू रिमाइंड इट अगेन कि इनके हमने 3 IPRS बनाए जो 2.2 या 2 से लेकर 2.5% रूल ऑफ थंब है, जबकि साथ ले रहे 1 एकड़ से 1.25 एकड़ पे 1 IPRS बना, इनका 8 एकड़ का पॉन्ड है, 7 एकड़ की वाटर बॉडी है, ये देख रहे 7 एकड़ की वाटर बॉडी है, तो हमारे पास ये है कंस्ट्रक्शन, ये वॉल है 2.25 मीटर, लेकिन पानी इसके अंदर जो था वो 2 मीटर मेंटेन किया गया। डोंट गेट कंफ्यूज, फिर मैं कह रहा हूं
बाद जो हाइट है वो 2.25 है, क्योंकि आगे जाके जो 220 आएगा आप एकदम कंफ्यूज हो जाएंगे, मैं दूसरा साहब ने तो वहाँ पे 247 कहा था, ये 220 कहाँ से ले आए। पानी की डेप्थ जो थी वो 2 मीटर थी, तो मछली तो पानी की डेप्थ 2 मीटर में रही है ना, 2.25 में तो नहीं रही, हम लेवल पे तो नहीं पानी रख सकते ना, थोड़ा सा तो गैप रखना है। ग्रास का 70 ग्राम्स आईपीएस 2 बहु एटोरी का 200 ग्राम्स ऐसे ही है सर। आईपीएस 3 अच्छा मैं एवरेज दे रहा हूँ फिंगरलिंग की इनिशियल तलाबिया 32 ग्राम्स राइट, और इसी तरह ओपन पॉन्ड में भी उनके कोई भी मोर्टैलिटी टोटल ये आईपीएस 1 में 166, आईपीएस 2 में 147, आईपीएस 3 में 240, और उसके बाद ओपन में सिल्वर की मोर्टैलिटी हुई, पैरा की भी हुई और तलापिया की भी हुई ओपन में जो बाहर था राइट सर। आपके पास नंबर ऑफ हार्वेस्टेड फिश भी लेस करके हमने वो मोर्टैलिटी यहाँ तक फॉलो कर रहे हैं आप मुझे सर, कोई क्वेश्चन क्योंकि आगे भी कॉम्प्लिकेट होता जाएगा फिर आपको एकदम देंगे बैक टू चले जाएंगे और टाइम अप नहीं होगा कि क्वेश्चन आंसर में आपको सारा रिपीट करें, फॉलो कर लीजिए थोड़ा सा प्लीज, और ये थोड़ा स्लो दोस्तों के लिए चलता धीरे धीरे हार्वेस्टिंग वेट टोटल हमने जो वेट दिया आप कैलकुलेटर में आप निकाल लीजिएगा एवरेज हमें तो पता है लेकिन आपके छोड़ा है मुझका ये कितना एवरेज वेट होगा इसका करने कोई दोस्त आप इनिशियल बायोमास ये किसका मल्टीप्लाई बाय 70 इनिशियल बायोमास ये माइनस करेंगे डीएफसीआर की बात है क्योंकि जो हमने पहले फिजिकली डाली थी ना फिजिकली खाई थी ना वो हमने कॉस्ट में ले जाएंगे जो भी उसकी कॉस्ट है 300 रुपये की 40 रुपये की फिजिकली किया या 10 रुपये की वहाँ पर हम ले जाएंगे ना उसको कॉस्टिंग के अंदर दिन में प्रोफिट अब बायोमास गेन जो माइनस करते हैं ये उसने गेन किया फीड खा अब फीड खाए तो उसने गेन किया और 28 नवंबर तक इसने फीड खाई है उसके बाद
इसको फील्ड रोक दी गई IPRS की बाहर के पॉन्ड्स के अंदर 12 दिसंबर तक थोड़ी फील्ड चली गई तो दे दीजिए उसको दीजिए क्यों आप एकदम मुझे पकड़ लीजिए आपने तो कहा था फीडिंग नहीं दे पाए तो भाई उस वक्त तो मैंने आपको इन्होंने कहा है 600 दाने अपने दाने में तो देखो कितने डले हुए एक एक्सपेरिमेंट हो गया क्यों अभी आपको बताया गया है कि एक एकड़ से लेकर 1.25 एकड़ पे एक IPRS लगा सकते हैं हमारे पास तो 7 एकड़ वाटर बॉडी थी हमने तो 3 लगाए हैं तो हमारे पास 4 एकड़ जो था वाटर बॉडी एक्स्ट्रा बचा हुआ था तो वो तो फार्मूला नहीं लग रहा था कामरान भाई तो फार्मर है वो तो फार्मर तो गले पड़ गए कहता सर जी मैं क्यों उसको खाली जाने तीन IPRS की तो मैं तो उसकी उससे शॉपिंग कर लूँगा कहता दिन लस्सी उनकी भी बात जाए से बैग होता मैं कहता नहीं जी मैं तो सुखा ही जाने तुम लेके नहीं उन्होंने कहा जी हमने करनी है अपने करते हैं स्टॉकिंग तो फिर भी तो थोड़ी बहुत देखिए सफाया ग्रो करे अब आपके पास ये टोटल बायोमास आ गया हमने हर सेल की FCR निकाली ग्रास का IPRS का जगह नहीं थी टाइप करने में अभी इसको भी बड़ी मुश्किल से टेबल को इतना बड़ा किया है जो आप देख सकते एक्सेल की शीट में मैं नहीं लिख सकता इसको कौन सी शीट जगह ही नहीं रीडेबल नहीं होता नीचे ये ग्रास का और हमने इतनी एक्साइटमेंट से डाली थी क्योंकि चाइना के अंदर ग्रास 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 सबने देख लिया जबरदस्त किस्म की ग्रास का हमने भी काली डाली उसके बाद रहू तो हमारी कहती है पाकिस्तान के अंदर स्केप गार्ड तो ये रानी है उसको तो फार्मर छोड़ता ही नहीं है उसे रानी को ये डाल लीजिए इसको हम तो राजा को लाए हुए कि जी तलाकिया डालिए राजा साहब को पालिए हमने तलाकिया डाल दिया तो ये FCR तो मेंटेन हो गए यहाँ तक ठीक है इसे हम ऑपरेट नहीं किया इस ग्रास का वो कि राहु ने भी हमें उस तरह रिस्पॉन्ड नहीं दिया जो हम चाहते बट इट्स इवन देन बेस्ट राइट इनका अगर आप आईपीएस निकालें और इसका निकालें तीनों का ये मिला के तो 1.24 ओवरऑल का इंडिविजुअली निकाला ये तीन स्पीशीज का टोटल फीड टाइप और उसके ऊपर ये टोटल फीड सेट है आपके पास बायोमास क्या है 1, 2, 3 जो मैं करें उससे कर दिया अब किन किन चारों को करिए तो आपके पास एवरेज 1.24 इसको याद रखिएगा वेट हार्वेस्टिंग अब ये वेट हार्वेस्टिंग को याद रखिए 38,133 kg अब इस फिगर को याद रखें कोई इकोनॉमिक्स में जाकर उसको किया जाए वेट हार्वेस्ट हुआ है क्योंकि उसके पैसे मिले फॉलो करके इस बात को क्योंकि इसको नहीं हम करेंगे ये जो बायोमास गेन है हमने जो बेची है मछली वो तो हमने ये बेची फिंगरलिंग इनिशियल एड हुआ क्योंकि वहाँ बैक हैंड के ऊपर भी तो उसकी कॉस्ट ऐड हुई है ना तो इसलिए आपने आप बेचने के अंदर इसको लिए 38,133 किलोग्राम्स ये एक स्नैपशॉट देता हूँ पहले फिर मैं डिटेल में जाऊँगा इसको पढ़िए कि टोटल हार्वेस्टिंग सारी ये रुपीज़ नहीं है ये केजी है वो हम बात कर ये काम इसको चले छोड़ दिए ये केजी देख लिया मैंने मिनट दिखाऊंगा और ये टोटल सेल आपकी कॉस्ट पर केजी 135 रुपये 31 रुपया इसको दिन भर और शाहिद साहब हमने जो आपके साथ किया था उस वक्त 2013 और 2014 में किया था ये तो कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ी है इसकी बट ये भी जहन में रखें कि ये ज़्यादा क्वांटिटी की है टोटल हार्वेस्ट टोटल सेल सॉरी ये टोटल जो है ना वो है कॉस्ट आई है लेकिन रात भर लगे रहे इस वक्त ये तो टोटल कॉस्ट आई है कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग दिस हेल्थ ऑफ तो 135 रुपये पर किलो की कॉस्ट आई सेल जब हुई है वो 76,000 रुपये की हुई है और रेवेन्यू मिला आपको तकरीबन 199.5 रुपीज़ पर के जी तो प्रॉफिट पर के जी 63.84 कोई यूनिक नहीं हुआ बहुत अच्छा हो गया थोड़ा सा रुकिएगा ये तीन सेल का है अगर तीन सेल और लगा लें तो फिर क्या होगा वो हम देखते हैं स्लाइड बन जाए बट अब इसकी देखते हैं डिटेल के अंदर इतना अब देखा है कितनी बिजी होगी स्लाइड जब हमने ज़्यादा डाल तो फिंगरलिंग की हमने कॉस्ट डाल दी उसकी फिंगरलिंग की टोटल कॉस्ट है
ऑफ द प्रोडक्शन में कितने परसेंटेज शेयर आ रहा है, क्योंकि सवाल बिजली पे आना था ना, तो ये मुझे परसेंटेज कर रहा था मैडम से, कल से बैठा हुआ मैडम ये बताना है, उनको भी कह रहा था मैं कागज शाम को, क्योंकि फार्मर तो ये पूछ, हम पूछे थे कि बिजली में खर्चा कितना आता है, वो बिजली के चक्कर में परसेंटेज में, मैंने कहा फीड में कितना आता है, क्योंकि फीड पे आप कहते हैं ना 55 to 70% इज द कंट्रीब्यूशन ऑफ द फीड इन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। देखेंगे अगर आप चूजा डालते हैं तो चूजे की कितनी कीमत है, ये फिंगरलिंग पर चूजा ही तो है, आप उलट लेते हैं 16 हफ्ते की देर डाली मैंने सर आपने, तो 16 हफ्ते की अगर होती है तो वो कितने की कॉस्ट करती है, तो फिंगरलिंग भी तो ऐसी है, तो ये उसकी फिंगरलिंग की कॉस्ट थी आपकी टोटल फिंगरलिंग कॉस्ट ओपन पॉन्ड में भी तो मैंने जो डाली है, आप परसेंटेज देखिए 11.32% इसकी कंट्रीब्यूशन आती है, इसकी 0.87% आप ये डी ए पी यूरिया भी डालेंगे तो परसेंटेज देखिए सबसे ज़्यादा फीड में कंट्रीब्यूशन आती है 52%, क्योंकि दोस्त ना वो फ्रंट प्राइस देखते हैं दोस्तों 50,000 भी और एवरेज ले लिया, जो जो इनको पड़ रही है उनके इलाके में वो ले ली, लैंड इनकी अपनी थी खरीदी हुई है, नो डाउट आपने कहा कि आपके इलाके में क्या इस वक्त क्या मिल रही है, वो कह रहे हैं 10,000 में ले थी, मैं तो 5,000 तक पास हूँ, मुझे अभी का बता दीजिए इस साल इस वक्त हमने IPRS किया है पर उस साल की बता दें हम उससे लेके चलो रियलिस्टिक हो। इलेक्ट्रिसिटी और नीचे डीजल जनरेटर जब चला फंसे की बात जाहिर है कि भाई साहब आपके साथ जब किया था आपके मोर देन 20 pounds से फिर आपने डिवाइड किया 1 pound भी कितनी आएगी, इसी तरह बिजली जो थी जब पहले बिल कितने आते थे जब IPRS चलना शुरू हुआ तो बिल कितना आया फिर उसको डिवाइड किया इन्होंने उसमें से, लेकिन जो डीजल है वो 95% इसी के लिए चल रहा है, तो डीजल की कंट्रीब्यूशन जो है परसेंटेज तो उसमें बढ़ती जा रही है 6.1 lakh लेबर चार्जेस है, उसके बाद रिपेयर एंड मेंटेनेंस की जो आई है इलेक्ट्रीशियन भी रखा था उन्होंने वो उसकी कंट्रीब्यूशन, और हार्वेस्टिंग सर्विसेज भी तो इस्तेमाल होंगे ना, नेट ट्रैक पे आता है ऑन के अंदर उसको शिफ्टिंग करती है डेली शिफ्टिंग की है लेबर चार्जेस जो लग रहे हैं, तो इस तरह करके भी सीनियर कंट्रीब्यूटर है, तो 100% कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है ना ऑपरेशनल कॉस्ट आपके एक्सपेंसिस जो है ना 51,74,850 सॉरी ये मैं करना चाहिए था ये कर आई थॉट ये कर जाएगा अच्छा नजर आएगा नज़र नहीं आ रहा तो मैं पढ़ सुनाता हूँ वरना मैं चेंज कर देता थैंक यू। उसके बाद आप देखें टोटल रेवेन्यू 76 lakh से ऊपर आपका रेवेन्यू मिला इसे मैं बता चुका हूँ, आपने प्रॉफिट किया बी माइनस ए ये बी है ये है बी एंड ए आपके पास प्रॉफिट आया जो भी हिसाब से प्रॉफिट परसेंटेज में 32% ROI आपका 0.47 है। मैं अभी स्लाइड निकाल दूंगा जो बाप के यहाँ हमने ट्रायल किए थे वो मैंने निकाली हुई है स्लाइड ये जो इसमें छपा हुआ है इस वक्त 2013 के अंदर 2014 के अंदर एक्वाकल्चर हुई ROI उसके करीब ये बड़ा काउंट किया जाता है जब आप संविधा में जाएँ प्रॉमिस पे जाएँ वो कहते हैं जी ये बताएँ कि DC आ गया बेचारे मुझे भी समझ नहीं आया मैडम ने 1.47 यहाँ तक फॉलो किया है कुछ डिस्कशन लिया अभी खत्म होने लगा है शो फिर हम क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं अगर इसको समझ लिया तो क्वेश्चन आंसर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके हवाले से आप और से समझ मैसेज यहाँ देने का यही मकसद है आप अपनी रिकॉर्ड स्वानी क्रांति एक एक चीज उसमें फिर उसको बाइफरकेट इनको थोड़ा एजुकेट कर हम देखें ऑपरेशनल कॉस्ट एक अलग चीज़ होती है कैपिटल इन्वेस्टमेंट कुछ और होती है आप दोस्तों के जिन में वो क्या है वो हम बाद में करेंगे उसको 20% लेंगे और पहले साल में नहीं दिया जाता डिप्रिशिएशन अगर कोई इकोनॉमिक्स के दोस्त है पहले साल में डिप्रिशिएशन नहीं दिया जाता सर सेकेंड ईयर से स्टार्ट होता है ना 20% हो जाए वट एवर अमाउंट कैपिटल में 30 lakh लगा है 7 lakh लगा है उसका 20% फिर आप अपने प्रॉफिट से माइनस करेंगे और 5 साल के अंदर जाके फिर वो वैल्यू ले लो जैसे गाड़ी एक कंपनी के पास होती है तो डिप्रिशिएशन
पाँच साल में जाकर उंगली हो जाती है गाड़ी खातों के अंदर। यूँ मैं बात कर रहा हूँ डिप्रिसिएशन की, क्योंकि अब ये इंडस्ट्री है, आपने सिविल वर्क किया है, आपने इक्विपमेंट में पैसा लगाया है और लाखों रुपये लगाए और लाखों रुपये, तो वो कैपिटल कॉस्ट में चला गया। आपने जनरेटर लिया वो कैपिटल कॉस्ट में चला गया, वो डिप्रिसिएशन में जाएगा। ये आम फॉर्मिंग की तरह नहीं अब होगा, नीड टू अंडरस्टैंड। यहाँ तक फॉलो कर लिया सर जी? ये वाला फाइनली सवाल हो गया। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। आपको गाड़ी दी है बड़ी कंफ्यूजन की जरूरत है, और इसके अलावा कोई फिर हम आगे चलें। क्लियर है इस पर? ये हाइपोथेसिस किया था, ये हाइपोथेसिस किया। अभी जो बार बार कह रहा था 7 एकड़ वाटर बॉडी है, 6 पाउंड होना चाहिए, 75 किलोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर अगर हो तो 16,500 kg एक उससे निकलेगा, 247.5 क्यूबिक मीटर। नहीं है, मैंने बता दिया, ये वाटर है जो 2 मीटर हमने हाइट रखी थी, हाइट उसकी 2.25 थी, तो 220 का एक IPRS सेल। अब आप ये देखिए, कामरान साहब ने आपको बताया कि जी 600, मेरा भी इनके साथ चल रहा है, नोट्स निकालेंगे, मेरा 300 था, ये कहते हैं 600 है, कोई बात नहीं, रेट है हमारे पास, आप सिंगल का 300 डालें, क्योंकि अगेन इट डिपेंड्स अपॉन दी वाटर क्वालिटी। क्या वो वाटर क्वालिटी इतनी अच्छी है कि वो 600 को रिटेन कर सकती है फिल्टर करने, क्वालिटी ऑफ द वाटर ग्रीन है, pH का लेवल क्या है, इसको कंसीडर करेंगे। जो आपने ओपन पॉन्ड साइड पे स्टॉकिंग करनी है सिल्वर पार, तो इस रेंज को 300 से लेकर 600 तक आप खुद देखेंगे पानी भेद कैसे होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं जो कहा था उन्होंने बट आज भी 600 नहीं सर, वी डोंट नो कि आपका pH अगर 9.7 के ऊपर ही रहता, नहीं नीचे आ रहा, यू नीड टू कंसिडर पर आपके TDS आ गए। हाँ, अमोनिया का तो भी हम वो भी टेस्ट करें, नाइट्रेट्स एंड अमोनिया, वो वेरी इंपॉर्टेंट है, वो भी साथ में वो हेल्प करेगा आपको कि आपने 300 दाना डाला है 600 डाला है। तो IPRS प्लस ओपन, इसको अगर आप जमा करें हमारे नीचे के लिए, तो आपकी ये क्या है, ये 17.4 टन का टारगेट है, ये है मिनिमम वाटर 75-150 तक जा सकते हैं, 150 तक डबल ऑफ दैट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये भी कर लें सर, तो अब आप सोचें कि आपके पास 104 टन निकलना सके। मैं अले साहब बताइएगा कितना है ये, 104 टन निकला है भाई, अब क्या करूं मैं? 7 एकड़ बॉडी है, अगर आप 2 टन लेते हैं बड़े अच्छे प्रोग्रेसिव फार्मर हैं, तो 7 एकड़ से कितना लेंगे, 14 टन। तलापी आप लेते हैं, चले जी 5 टन ले लें, 5 से 35 टन टोटल ले पाते हैं। और उस वाटर बॉडी से अगर ये आप ले लें 100 टन से ज़्यादा, और क्या चाहिए आप? और पानी भी जो है आप डिस्चार्ज कर लें एंड अदर एडवांटेज। अब आई मार्केटिंग में थोड़ा सा इसमें हो गया, IPRS का एडवांटेज क्या है, क्योंकि आपने अपना पॉन्ड ड्रेन करके एक ही दफा हार्वेस्ट करना होगा और सारा माल भाग के मंडी में ले जाना। अगर एक मंडी की रिक्वायरमेंट डेली की 100 टन है, मनो में मुझे नहीं आता भाई 100 टन है, और उस दिन जाहिर है कि 2-4 भी बड़े बड़े पॉन्ड करके करके 150 टन माल चला गया, वो तो फिर जो 200 रुपये की चीज़ थी वो तो 150 तो भी कोई नहीं उठाएगा। IPRS का ये फायदा है कि अगर आप कन्फाइंड में है ना, वो कहता है आप नहीं कहता ये माल भेजो मुझे 2 टन, अच्छा तो ये 1.5 टन भेजो, आपने आराम से लगाया तो मेरे पास रह गया। USA में जब लेके जाया करता था जावेद साहब यहाँ, और कौन वेद साहब करता था, आप ही तो भेज, हाँ गलत तलापी में गलत तलापी जब हम दिखाते थे उनको, तो वो 2 पाउंड से लेकर 2.2 पाउंड एवरी ट्यूजडे एवरी फ्राइडे
एवरी थर्सडे वो हार्वेस्ट करता था जाल के अंदर, ओपनिंग इतनी है कि छोटी मछली नीचे रह जाएगी, दो पॉन्ड से ऊपर की मछली 900 ग्राम से एक किलो की तलापिया उसमें जाल में रिटेन हो जाएगी। तो इसी तरह आप भी इसी में हार्वेस्ट कर सकते हैं आईपीआरएस में, कि बड़ी मछली निकाली बाकी रहने दीजिए, बाकी बाद में देंगे। अरे भाई दो टन के बजाय डेढ़ टन देता हूँ ताकि पैसे तो अच्छे निकले, डिलीट नहीं हो जाएगा ना मार्केट के अंदर उसकी गुजायश। अगर 100 टन की और आपका 150 टन माल चला रही डिलीट हो, आपकी मजबूरी है, आपने पॉन्ड कन्वेंशन पॉन्ड को डिस्चार्ज कराना। फिर एक और मजबूरी है कि आपने दो फुट पानी ले गए, एक और मजबूरी है कि आप एक फुट ले गए उस पर टेम्परेचर डाउन हो गया 12 डिग्री के नीचे आ गया, तलापिया ने तो रंग दिखा दिया फौरन कि मैं तो बड़ी नाजुक हूँ, हाई लिविंग एनिमल्स ऑस्ट्रेलिया से और मंगाई गई थी यूएसए से, तो अब उनको सारे शावर कंट्रोल सिस्टम देने के लिए 70 लीटर कैसे दे। तो ठीक है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज तो होते हैं ना, उसको हैंडल करना है। इसके अलावा मुझे आपको वाटर लेवल नहीं नीचे करना, मछली नीचे तो जा सकती है ना, 2 मीटर में मछली नीचे जाएगी, रेटो लगे हुए हैं कुछ, तो स्ट्रेस जो है उस तरह का नहीं होगा कि मोर्टैलिटी की तरफ चलो, बट आप हार्वेस्ट जो है सिलेक्टेड हार्वेस्ट, ये है पॉइंट। पाकिस्तान के तहत हमने ये पहली हैंड बुक एक्वाकल्चर पाकिस्तान में प्रिंट की, 14 चैप्टर, हर चैप्टर का एक ऑथर है, दूसरे को इसके बाद डॉक्टर केवन फिश में लीड एडिटर है, मैं को एडिटर, डॉक्टर मोहम्मद अशरफ इसके लोकल ऑथर। बहुत अच्छी बुक, हर एक को मैं नहीं दे सकता, इसके कोई पैसे नहीं थे मेरे पास, लिमिटेड स्टॉक रह गया, मुझसे अच्छी तरह दोस्ती करें कि वाकई ये पढ़ेंगे आप तो मैं बिल्कुल दूंगा, हमने बांटने के लिए रखी है। बी ए गेम चेंजर, ये मेरा मैसेज है शुक्रिया से पहले, बी ए गेम चेंजर, वर्ल्ड इज ऑलरेडी फुल ऑफ गेम्स, बी ए गेम चेंजर। कामरान मसूदी ने एग्जाम्पल बी ए गेम चेंजर, और आइजा इज एन एग्जाम्पल बी ए गेम चेंजर, तवक्कल एक्चुअली इज एग्जाम्पल बी ए गेम चेंजर, नॉट बी ए लॉट ऑफ गेम्स, गोल एक ही करता है फुटबॉल के अंदर का गेम के अंदर, वही गेम चेंज कर देता है 11 खिलाड़ियों में से। अगर इस तरह सोच के अपने आप को लेके चले, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आया, इसको मार्केटिंग ना समझिए, मैडम ने जो आपको सुबह बताया है ये क्लोज करने से पहले मैं जानकारी यूँ करा रहा हूँ। पहली आपन यूनिवर्सिटी ने डेवलप किया, चाइना ने इसको अडॉप्ट किया, इसके पीछे पीछे वियतनाम, उसके बाद इजिप्ट, देन इंडिया, और मैं जब काम कर रहा था तो अब मैं काफ़ी आगे आ चुका था, जब इंडिया ने इसको लिया मैंने कहा अब तो मैंने आई पी एस तक नहीं करना, पाकिस्तान को पीछे। आपन यूनिवर्सिटी वाहिद दुनिया में यूनिवर्सिटी है जिसमें होता है ना कि आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जाना है पढ़ने के लिए, आपने अगर एग्रीकल्चर करना है ग्रेन करना है तो आपने कैंसर स्टेट यूनिवर्सिटी जाना है, अगर एक्वाकल्चर करना है दुनिया में 2-4 और भी हैं स्टैनफोर्ड है ये, बट आपने आपन यूनिवर्सिटी जाना है, उनके द बेस्ट फैसिलिटीज है आप रिसर्च। तो वो जो डॉक्टर कारे ना वो पाकिस्तान आ चुकी है, हमने सेमिनार किया, आपको पता हो सकता कितने हंगामे कर दिए थे मौलाना दिल्ली साहब ने, दूसरा हम वहाँ पे जाकर प्रोफेसर करके आए थे इनसे लाइजान करा दिया। अब ये वाहिद पाकिस्तान सेकंड कंट्री है जो रिसर्च भी कर रहे हैं, मैडम बता चुकी हैं जो दोस्त बाद में आए हैं तो फिर थोड़ा सा फील करने वाला, 4 PhD हैं, 4 MS 8 जो है वो अंडर ग्रेजुएट्स हैं। ज़रा सोचिए थोड़ी देर के लिए, देखिए आज हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपने जो अपना टाइम यहाँ इन्वेस्ट किया है मैं उसकी कदर करता हूँ, इसलिए कि आप दोस्त हमारी दावत पे शॉर्ट नोटिस पे तशरीफ़ लाए हैं, बहुत दूर दूर से आप दोस्त तशरीफ़ लाए हैं, मसलन फैसलाबाद से आए हैं, जंग से आए हैं, डीजी खान से आए हैं, राजनपुर से आए हैं,
कुछ दो सर्वे गवर्नमेंट का कर रहे थे, वो आधे रास्ते में छोड़ के आ गए कि सैटरडे को मैंने आना ही आना है। एक दोस्त लाहौर से आए स्पेशली शॉर्ट नोटिस, मुझसे कहते मैं आधे घंटे बाद बात करूँगा, तो सुबह आके सबसे पहले खड़े थे वो। मैं शर्मिंदा हो गया, मैंने कहा भाई 10 बजे आ जाते आराम से करके, लेकिन मैं रात ही आ गया था जो ऐसा वरना। तो मकसद ये सर कहने का, ये जो कीमती वक्त आपने दिया है ना, ये स्टूडेंट्स भी इनकरेज हो रहे हैं। क्यों? इनकी जो रिसर्च है जब ये पब्लिश होगी इंटरनेशनल जर्नल्स के अंदर तो पाकिस्तान का नाम होगा। हम तो कर ही रहे हैं, देखें इंडस्ट्री तो अपना कंट्रीब्यूट करेगी पाकिस्तान का नाम रडार में लाने के लिए कि IPRS 1 लगा 2 लगा 3 लगा 4 लगा, प्रोडक्टिविटी इन्हांस हो रही है, मैं इधर भी बताता चले जाता। लेकिन ये जो थी ना रिसर्च वाली साइड, ये वीक है। पाकिस्तान का नाम है बट उस तरह नहीं है, और ये इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल गई है इनको IPRS के एंगल से कि ये सेकंड कंट्री बन जाएगा। और सोचें कि 4 बच्चियाँ अगर PhD करती हैं, उसके पीछे पाइपलाइन में 4 हो रहे हैं वो करती हैं, और 8 हो रहे हैं पीछे वो आती हैं, तो अगले 10 साल तक IPRS पे इतनी पब्लिकेशंस होंगी कि पाकिस्तान का नाम वहाँ पर रडार पे आ जाएगा इंटरनेशनली, और क्वालिटी का हो जाएगा। आप दोस्तों से बस ये दरख्वास्त है, अपनी सहूलत अपने बजट के साथ मिलके नई टेक्नोलॉजी ज़रूर अडॉप्ट करें। क्यों? हम बड़ी बात नहीं कह रहे, फीडिंग पाकिस्तान प्रोग्राम जब हमने किया है और इतना सक्सेसफुल हुआ है कि इसने फिर अलार्म बजाए हैं पाकिस्तान। आप देखें ना कि कितनी तेज़ी से फिशरी डेवलपमेंट बोर्ड, प्राइम मिनिस्टर, ये सब, लेकिन इंटरनेशनली इसको वर्ल्ड बैंक ने अलार्म बजाया, FAO का अलार्म बजाया, अब एशियन बैंक के डेवलपमेंट बैंक के साथ। मैडम बताना भूल गई, हमने वर्ल्ड बैंक पे मैंने प्रेजेंटेशन दी है, जाके बुलाया उन्होंने कि जी आप बताएं सक्सेस स्टोरी, और डाउन द रोड जो है ना मैप बताएं क्या होगा। मैं कह जी ये सबकी आंखें लग गई हैं पाकिस्तान पे, मैं बता रहा हूँ सर। यूरोप हो, जायका हो, हॉलैंड वाले हो, ये जो इधर है ट्राउट वाले मैडम इस तरफ यूरोप में, ये सब आ गए हैं, क्योंकि यूरोप में ना मैक्सिमम यूटिलाइज हो गई, उन पर जगह नहीं है उन्हें, लेकिन मछली चाहिए खाने को। अमेरिका के पास भी नहीं है, वो वियतनाम वाला इसलिए तो पंगेशियस के नाम से प्रोड्यूस करके दे रहा है। चाइना भी मैक्सिमम चला गया, उसके एनवायरमेंटल इश्यूज उसको आने लग गए हैं, अब वो ढूंढ रहे हैं पाकिस्तान को, वो वर्जन आइलैंड, वर्जन लैंड कह रहे हैं इस एंगल से। वर्जन लैंड इसलिए कह रहे हैं कि इसके पास जो रिसोर्सेज हैं, वाटर बॉडी हैं, उसकी प्रोडक्शन उतनी नहीं है, इसमें गुंजाइश बड़ी है पैदा करने की। तो आप दोस्तों को ना इस एंगल से सोचना है कि अगले चंद सालों में जो इसको पहले अडॉप्ट करे किसी भी नई टेक्नोलॉजी को, वो फ़ायदे में रहेगा। मैम आप भी आ जाइए, ऑन है, ऑन है भाई, जल्दी से कर लें, वो भूख लग रही है मेरे 4 दोस्तों को। नीचे है बेटा, छोटा सा बटन है। इसके बाद ग्रुप फोटो करेंगे, फिर खाना जो है वो हॉल में। जी क्या तो फिल्टर फिश में तलापिया भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी पार्शियल, मतलब 20% मैक्सिमम ऑफ द आउटसाइड एरिया। अक्सर 600 है तो से 150 तक आप ये डालेंगे, लेकिन द बेस्ट सिल्वर है रिकमेंडेड। जी अपना तारुफ कराएं पहले, आप स्मार्ट आदमी। जी जी एक्चुअली इस पर कि जेनेटिक मॉडिफिकेशन की अगर हम बात करें तो हर चीज़ का सलूशन जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं दे सकती। यू कैन चेंज द जीन्स, आप इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं उसमें, लेकिन एक सर्टन लिमिट तक ला सकते हैं। जेनेटिक्स एक ऐसी चीज़ नहीं है कि आप जो भी करैक्टर इंट्रोड्यूस करवाना चाहें वो आप उसमें विदाउट एनी पोटेंशियल हैजर्ड्स इंट्रोड्यूस करवा सकेंगे। सो अगर सिर्फ इतना ही एक इशू है कि वो विंटर का एक जो बहुत शॉर्ट सा टाइम पीरियड है उसको गुजारना है, तो मेरा ख्याल है कि इसके लिए रिसर्च के लिए कोई लिमिटेशन नहीं है, आप उस पर काम कर सकते हैं। जब तक आप काम
करते हैं, रिजल्ट्स आते हैं, फिर आप वेरीफाई करते हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है. तो हाइपोथेटिकली कोई भी चीज़ की जा सकती है, लेकिन अगर इतने शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए जेनेटिक्स को चेंज करने की ज़रूरत है तो उससे बेहतर है कि हम हस्बेंड्री को चेंज कर लें. जैसे कि जो विंटरिंग जो होती है उसको इंट्रोड्यूस करवाया जाए इंस्टेड कि हम जेनेटिक्स के इतने लंबे प्रोजेक्ट में जो है वो इन्वॉल्व हो जाएँ. थैंक यू मैम. थैंक यू. और साथ ही मैं ये भी कहूँ कि आपको देख के महसूस होता है कि आपने जो बाहर हैं वो धूप में से बैठ नहीं किए, तो यू हैव गॉन थ्रू द इंडस्ट्री. 35 साल आपने बताया था कि आपने पोल्ट्री इंडस्ट्री में लगाया. पोल्ट्री से स्टार्ट किया मैंने सर. आई एम सेक्टर डेवलपमेंट पोल्ट्री डेयरी ह्यूमन फूड सॉल्वेंट इंडस्ट्री एडिबल ऑयल इंडस्ट्री. नाउ यू आर इनटू दिस एक्वाकल्चर. अभी दो तीन क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड हैं. मेरा तो फर्स्ट टाइम मैं आपका अटेंड कर रहा हूँ. आई वुड लाइक टू टेक ऑन सस्टेनेबिलिटी एंड इकोनॉमी. अब सस्टेनेबिलिटी को आपने लोअर थोड़ा सा आपने टच किया एंड में, ये जो ओपन स्टॉकिंग आप कर रहे हैं, आप कह रहे हैं जी इसको जीरो डिस्चार्ज पे आप थ्री ईयर्स के बाद आपने थ्री ईयर्स के बाद हाउ इज इट पॉसिबल इन आर एनवायरमेंट, इज इट पॉसिबल, इज इट वर्केबल? बिकॉज जो आप ओपन स्टॉकिंग कर रहे हैं उसको आप कैसे पकड़ेंगे जब तक आप टोटल उस पॉन्ड को ओपन पॉन्ड को आप कम्प्लीटली डिस्चार्ज उसका वाटर नहीं करेंगे. आई थिंक कमला आपने आप मुंबई जो मैंने टेक ऑन करने जाते हैं तो इसको डालते हैं क्योंकि हार्वेस्टिंग ओपन पॉन्ड का कोई इतना इशू नहीं है. आजकल बहुत अच्छे उनके नेट अवेलेबल हैं, उसमें जहाँ से बैफल वॉल टर्मिनेट हो रही है उस जगह को क्लोज कर दिया जाता है, एक सस्पेंड मतलब परमानेंट वहाँ पे एक जाल लगा दिया जाता है, फिर वो आराम से पकड़ लेते हैं. अगर ऐसा भी हो तो ये मॉडल हमने चाइना में देखा है कि उसको रोक लिया जाता है और उसमें से एरेशन इक्विपमेंट निकाल दिए जाते हैं. जितने फिल्टर फिशिंग ये सरफेस फीडर होते हैं. अभी आपने ये आई थिंक आप इसको चलाया है आप, अभी आपने इसको टोटली ट्राई आउट किया कुछ मेंटेनेंस थी 3 इयर्स वाले पे आप भी नहीं गए नहीं. गुड क्वेश्चन ना, मैंने एक्सपेक्ट कर रहा था. देखिए हमने जब 3 साल कहा है कीप टू नीड टू अंडरस्टैंड, मैं बार बार एम्फेसिस कर रहा था आपसे कि वाटर क्वालिटी विल प्ले अ रोल, वाइटल रोल इन डिसाइडिंग द स्टॉकिंग डेंसिटी बिटवीन 300 टू 600 सिल्वर कॉप. भाई ने तलापिया पूछी तो हमने कहा नहीं, सिल्वर कॉप जो है वो ज़्यादा रिकमेंड हो रही है वो यूज़ करें. दूसरा ये कि ऐसे पार्शियल हार्वेस्टिंग वो नहीं करते, वो 3 साल के बाद ही करते हैं वहाँ पर. वो चाहते हैं कि ये जो है वो 1.5 किलो नहीं 3 किलो की सिल्वर कॉप मिल जाए. तीसरा ये कि 3 साल बाद करना पड़ेगा मेंटेनेंस के एंगल से भी, इसके भी मेंटेनेंस के आईपीआरएस के भी मेंटेनेंस के एंगल से और कंस्ट्रक्शन के एंगल से. तो 3 साल का टारगेट रखा हुआ है, तो एक डिस्चार्ज तो होगा जी सर. नेक्स्ट अच्छा दूसरा ये कि एक मिनट, मैंने आपसे पहले अर्ज किया कि ये पायलट प्रोजेक्ट है. प्लीज़ पहला साल था, भाई साहब ने लगाया मिड ऑफ द ईयर, मैं वो बात करना भूल गया हूँ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. हमने सिर्फ 12 जून से लेकर 28 नवंबर तक या 29 नवंबर तक फीड खिलाई है, 169 डेज हमने फीड खिलाई है. वो बार बार मुझसे यही कह रहे हैं, वो राइट है, हम 12 जून को तो स्टॉक कर रहे हैं उसके अंदर. हाँ अगर मार्च की 15 तक ये जो टारगेट कर रहे हैं कि हम स्टॉक करें फिर हमें अच्छी खासी विंडो मिल जाएगी, ये भी एक पॉइंट था हम शेयर करना चाह रहे थे. फर्स्ट ईयर था और ये हमें इसलिए भी ड्रेन करना था कि इसके अंदर कुछ रिपेयर के एंगल से या कुछ और चीज़ें इसको देखना है. कुछ चीज़ें हुई हैं, हम नहीं बोल रहे, कुछ चीज़ें हुई, लर्न किया है उसको, तो ड्रेन तो करना ही करना था फर्स्ट ईयर. प्लस ये वो एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाए फर्स्ट ईयर. अब आपका जो ये सिस्टम है ये इस एनवायरनमेंट में कितना सस्टेनेबल है?
बिकॉज आपने खुद भी ऑब्जर्व किया होगा, मैंने भी जो एक अलग सिस्टम देखा वो पहले साल ही जो है ना इसके ऊपर इतना ज़्यादा वो एसिडिटी और ये इसका वेस्टेज और ये खराब होना शुरू हो जाता है, ये पाउंड आपका सारा और ये जो आप इसमें जितना भी इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं लोहे वाला सारा, ये जो हमारे जो सलाइन वाटर थे इसमें सस्टेन ही नहीं कर रहा। ये तो दूसरे तीसरे साल में शायद आपकी इतनी मेजर रिप्लेसमेंट्स मांगेगा कि ये इतना जंग इसको लग जाता है दीवारों को और इसको इसको आप कैसे करोगे। ओके ओके ओके, थैंक यू वेरी मच। मेरा ख्याल है वो हमने क्योंकि वाटर पैरामीटर्स आपसे नहीं शेयर किए वो और सेशन हो जाता, लेकिन ये स्लाइन वाटर नहीं है सर, नहीं है। लेकिन आप देखें आपकी कितने परसेंट जो नहीं, वो इसी को कह रहे हैं कि जी इसी को ना, तो हमने तो वो एरिया नहीं लिया। ओके, स्लाइन के अंदर आपकी जो 70-80% आपकी एबंडेंट लैंड्स के अंदर है और एबंडेंट लैंड्स वो ही है जहां पे आपका ये मुजफ्फरगढ़ को देख लें सराउंडिंग में आगे जी जहाँ पे भी बेस लैंड है वहाँ पे आप फिश फार्मिंग कर रहे हैं और उसके अंदर ही आपका सबसे बड़ा फैक्टर आएगा ये मीठे पानी में कितनी फिश फार्मिंग है आपकी। सर इसमें पानी के अंदर जितना कितनी फार्मिंग आप बताएं, उसमें फार्मिंग बारे बता दें कितना एसएस के जो स्लाइन वाटर में जब ये सारा सिस्टम करेंगे जहां पे आप मतलब ओके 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 देखें नहीं चाहिए मैं तो दो अलग कर लूं फिर कर लूं स्लाइन में इतने अगर सागी भी आप नहीं चला सर प्रोजेक्ट लगाना कि ये अच्छे पानी में लगे जी। पहले मैंने अर्ज किया ना एक बात फिर एक्सप्लेन कर रहे हैं जो उन्होंने बात की ना जफर साहब ने, वो हमने अभी जो टारगेट सर किया हुआ है कि जो आपका आप जिसे आप स्वीट वाटर कह लेते हैं प्रॉपर वाटर की जो लैंड है उसको यूटिलाइज करना मैक्सिमम। जो आप वाली बात कर रहे हैं उसके लिए अभी जैसे श्रिम फार्मिंग हो रही है स्पीशी चेंज हो सकती है, अब ये बताते हैं आपको कि उसकी जगह आपने जो लाइनिंग्स के साथ और फाइबर के साथ अभी इंट्रोड्यूस हो रही है कॉन्सेप्ट, तो उस वक्त अभी कुछ सक्सेस हमें कहीं बाहर से आ जाए तो फिर उसको लेके आएंगे, पहले इसको तो लेके चले ना। आप बताइए जो बात कर रहे थे। मैं ये बता रहा था कि इसमें अंडर वाटर जितने मेटल पार्ट्स लगे हुए हैं वो SS304 ग्रेड के हैं, वो सैलिनिटी में भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाते हैं इतनी जल्दी, वो उनकी जो लाइफ है उन्होंने 10 इयर्स बताई है, मतलब आप आराम से 10 साल SS304 के पार्ट्स को यूज़ कर सकते हैं उसमें। उसके लिए आप वो सीमेंट या मतलब वो क्वालिटी ही दूसरी यूज़ करेंगे, जैसे सी में भी कंस्ट्रक्शन होती है तो उसके सीमेंट उसके लिए कौन सा था फॉस्फेट सीमेंट होता है कार्बन का सा वो यूज़ करें उसके लिए सिविल इंजीनियर हर दूसरा जो मतलब ये भी डलियाँ के लिए है मैडम फसमा के लिए तो हमारा जो क्लाइमेट है जो टेम्परेचर वेरिएशन है हाई और लो जो आप टेम्परेचर दिखा रहे हैं वो बहुत आइडिया दिखा रहे हैं हमारे यहाँ वो नहीं रहता तो उस टेम्परेचर में इसकी क्या बेनिफिट और बेनिफिट पे इफेक्ट पड़ रहा है सर। हमने सर हमने कोई आज टेम्परेचर कोई नहीं डिस्कस किया नंबर वन। नंबर टू जो आप बात कर रहे हैं इसी एनवायरनमेंट में ही इसकी प्रोडक्शन हमने ली है, वो डेटा है। नहीं काबू की बात नहीं है सर, नहीं ये काबू की बात नहीं। देखिए जो आपने टेम्परेचर की बात की उसी टेम्परेचर में इसको जो भी परफॉर्मेंस आई है आपके सामने है और पहला साल है पायलट प्रोजेक्ट का मतलब ये होता है लर्निंग कर रहे होते हैं हम हैंडल किस तरह करेंगे नेक्स्ट ईयर उसको अकॉर्डिंगली, तो पहले साल में जो भी टेम्परेचर जितनी भी गर्मी पड़ी है वहाँ पर और जो भी पंजाब की है उसी में ये सब गुजरा है उसी माहौल से गुजर के हम यहाँ तक अभी पहुँचे हैं। नेक्स्ट ईयर अब जो होगा देखेंगे क्या होता है। बारह जून को स्टॉकिंग हुई, 12 जून के बाद ही ये जो हाई टेम्परेचर जी पॉकेट आती है ये उसके बाद होती है। जो अच्छा फेवरेबल सीज़न है वो तो मैं पहले भी कह चुका हूँ कि वो हम मिस कर गए थे, उसके बावजूद देख लें आपने रिजल्ट्स भी आए हैं। तलापिया तकरीबन उसने 13 टन परफॉर्म किया है, रहू ने 11 टन परफॉर्म किया है। ये आपको जब मैंने एयरलिफ्ट दिखाया वो बॉटम से पानी उठा के ऊपर दे रहा होता है, तो बॉटम का और सरफेस वाटर का 3-4 डिग्री का फ़र्क होता है, इस वजह से एक अच्छा परफॉर्म कर गया। नंबर टू आप बात कर रहे हैं 49 या 48 टेम्परेचर की, वो आप ओपन उसकी बात कर रहे हैं, वाटर टेम्परेचर जो है उससे मुख्तलिफ होता है। आप अगर कैलकुलेट करें वाटर 40 से ऊपर कभी भी नहीं जाता है, मतलब ये यहाँ तक जब होता है 10-15 डिग्री का फ़र्क होता है उसका और वाटर टेम्परेचर का। जी आमिर साहब आप मुझे नेक्स्ट किसी और को भी मौका दें, ये हम 1-to-1 कर लेंगे। यस यस
यस वेपरेशन भी होती है, इस पर हम कर लेंगे वन को, और भी स्टूडेंट और भी लोग बैठे दोस्त में। यस एक क्वेश्चन उनका रहेगा, लास्ट क्वेश्चन ले ले उनसे, लास्ट क्वेश्चन रिक्वेस्ट किया। जी जी आपने प्रॉफिटेबिलिटी सारी दिखा दी, आप इसके कॉस्ट भी थोड़ा सा बताइएगा। कॉस्ट बताइए सर इसमें, नहीं ये जो सेल्फ पर सेल्फ कॉस्ट है, इनिशियल कॉस्ट जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट जो है सिस्टम की आपने वो नहीं बताई। हाँ वो तो पता है क्या, अभी आईटीक्यूएस प्रमोटर्स प्रॉब्लम क्या बात है, जब प्रमोटर से डिस्ट्रीब्यूटर बन जाते हैं तो वहाँ पे फिर जो है कंप्लीट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है, तो 90 जरा इसको थोड़ा सा हाईलाइट कीजिए, बिकॉज सबसे अहम फैक्टर मेरे लिए वो है इनिशियल कॉस्ट में मुझे क्या जी। ठीक तीन बड़े यूनिट्स ले रहे थे ना, तीन बड़े वेरिएबल्स, मेरा पूरा सॉफ्टवेयर है उनका, मैंने नहीं वही है ये पूरा, उसमें से फिर जो हमने नहीं लिए हैं जो प्रिंसिपल हैं ये देखो ये आ गया है ना, तो मैंने इसकी डिप्रेशन 20% में निकाली है ये लो 3.2 मिलियन हमारा कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आई थी सिविल फॉर थ्री सेल की आपको कॉस्ट बता रहे हैं, इसमें इंक्लूडिंग आपकी वेस्ट कलेक्शन की जो बाहर वाली सेल बनी है, मतलब वो सेटलिंग टैंक भी है, वेस्ट कलेक्शन एरिया भी है, पर सेल भी है जी। मशीनरी कॉस्ट भी इसमें शामिल है, मशीनरी कॉस्ट नीचे वाला इक्विपमेंट वो 3.3 मिलियन है, और जनरेटर मैंने यूज लिए थे, दो जनरेटर हैं, एक 20 HP एक 30 HP। थैंक यू सर, मैंने ये बात कह दी थी आपसे कि मैंने इसमें कैपिटल कॉस्ट नहीं ली है, और मैंने ये भी बताया था कि सेकंड ईयर से ये कैपिटल कॉस्ट 20% डिप्रीशिएशन से काउंट की जाती है, तो इसलिए ये इसको नहीं शेयर किया था, लेकिन जो एक रेंज मैंने बताई थी आपको ठीक है सर प्लीज़। इसमें मैं और मैडम मिल के बताएंगे, ऑपरेशन में हम आए थोड़े से ब्रेकडाउन्स आए थे, हमारा वो वेस्ट कलेक्शन सिस्टम उसमें उसकी वो वायर बेस था बेहतर, मैंने उस वक्त भी बताया कि ट्रॉली बेस सबसे बेहतर होता है, उसमें ब्रेकडाउन बहुत कम आता है, तो वायर बेस था वो जो इसको ड्राई करने की भी ये रीज़न है कि वो ब्लेड एक साइड वाली वॉल के साथ रगड़ खाता था, उस वजह से रोप पर ज़्यादा टाइटनेस होने की वजह से वो दो दफ़ा टूटी हमारी, एक ये प्रॉब्लम आया, दूसरा कुछ थोड़ी सी जो हमारी मैश थी वो एक जगह से लीक हुई, मतलब थोड़ी सी डैमेज हो गई थी वहाँ से, तो थोड़ी मछली निकली, इस वजह से इन तमाम चीज़ों को ओवरकम करने के लिए हमने इसको के वंस फॉर ऑल इसको अच्छी तरह रिपेयर कर लें ताकि कमिंग ईयर में ये प्रॉब्लम ना आए, इसलिए हमने ट्राई किया जो कैप्टन साहब पूछ रहे थे। दो तो ये प्रॉब्लम डिजीज़ जो है जिन दिनों में स्ट्रेस वाला मौसम आता है उस वक्त, चूँकि बहुत ज़्यादा मॉस एक फीडिंग वाले पॉइंट पे इकट्ठा होता है, डीओ लेवल डाउन हो जाता था, उसकी वजह से थोड़ा सा इंटेस्टाइनल ड्रॉपसी टाइप आई थी, लेकिन वो हमने जल्दी रिकवर कर ली थी, ऑफ फीड करके उसको 8-10 दिन के लिए दोनों एंड को इसको जैम करके, तो उसमें मतलब ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है कि तमाम मछली हमारी सेल के अंदर है, मैश के साथ हमने एक और बे रखी होती है जहाँ पे हम बिल्कुल ब्लॉक कर देते हैं पानी को, बाहर वाला पानी अंदर नहीं आएगा, 3 दिन उसको मेडिकेशन की तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया था। अब डिजीज़ के बारे में मैडम, एनी अदर क्वेश्चन सर, तो मेरे पीछे दूर की नज़र कमज़ोर हो गई है, पीछे वाले नज़र नहीं आ रही, माइक दीजिएगा बेटा अगर पीछे है कोई, वरना ग्रुप फोटो कराऊं अच्छी तरह जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, हमने तो पैरामीटर्स कर दिए ना, वाटर के टेस्ट हुए हैं उसमें, अगर फीडिंग को हम ज़्यादा टाइम ज़्यादा जगह पर करें तो
नहीं, ये तो ऑलरेडी 4.5 मरले का एक पॉन्ड है, तो इसमें हम और कितना कर सकते हैं। और मैंने अभी आपको बताया कि हमारा बॉटम एरेशन सिस्टम वो भी 70% ऑफ द टोटल सेल जो है उसे ही में रखा जाता है, ताकि आगे जाके वेस्ट सेटल होना शुरू हो जाए, ज़मीन पे बैठनी शुरू हो जाए वेस्ट कलेक्शन एरिया में, ताकि वहाँ से स्वीप आउट हो सके। अगर इसको ज़्यादा करेंगे तो उसे ही पूरे एरिया में मछली घूमेगी, तो वो फ्लोटिंग रहेगा, इसकी सारी कल्चर खराब हो जाएगा। ये पूरी एक रिसर्च से उन्होंने ये बनाया। जब हम लोग फीड डालते हैं, फीडर करता है, तो सबसे ज्यादा तो जो हेल्दी फिश होती है वो ज्यादा उसको पे करती है जी, तो उसमें साइजिंग के प्रॉब्लम तो पड़ेगी नहीं। वो देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप एक मतलब एक हद तक की खा सकती है मछली, उसने जब वो चल रहा होता है मछली 10 से 15 मतलब 2-3 मिनट में जितनी उसकी डिमांड है वो लेके वो साइड पे हो जाती है। हमने देखा है कि सर घूम रही होती थी मछलियाँ, कुछ नीचे चली जाती थी एट वंस, सारी तो शुरू में आती हैं जब वो मतलब फीड स्टार्ट करते हैं, लेकिन जैसे जैसे आधे घंटे बाद उसकी 50% रह जाती थी, फिर 30% इस तरह करके वो सेटल हो गया हो रहा होता था। चौधरी साहब आपने बहुत अच्छा सवाल किया है, वो बिल्कुल रेलिवेंट है। जिस वक्त आप पॉन्ड में थ्री टाइम्स फीडिंग प्रैक्टिस करते हैं, जब मैंने केज कल्चर पे हम कर रहे थे तो उस वक्त भी हमें ये शूटर का आप जो छेड़ दें ना कि जो बड़े बड़े हैं वो शूटर हो जाते हैं, वो आते थे, लेकिन चूँकि उन्हें ये पता है कि दिन में 3 दफ़ा फीड मिल रही है। जब ये आपको भी पता है कि 5 सेकंड 17 सेकंड 20 सेकंड की एक इंटरवल कंटिन्यूस चल रही है, तो मछली की जो इनर रिक्वायरमेंट या इन कार्विंग होती है उसकी जो प्रोटीन रिक्वायरमेंट है वो अपनी एक खा के हट जाती है, दूसरी आ जाती है। तो इसमें हमें ये एडवांटेज मिला है कि वो जो आप कह रहे हैं साइजिंग का इशू, हाँ केज में हुआ है, जहाँ मैनुअल फीडिंग करते हैं वहाँ पर ये मसला आता है कि शूटर, उन्हें पता है कि इस वक्त पैर धमक हुई है या हमने ताली पे रखी होती थी, उसको ताली बजाते थे मछली आ जाती, शूटर पहले खा जाते थे, फिर मुझे केज के अंदर तो मैं ग्रेडिंग करा लिया करता था, लेकिन ओपन पॉन्ड में जैसे आप देते हैं फीड उसमें फिर ज़रा ग्रेडिंग नहीं हो पाती। इसमें हमें ये वेरिएशन इतना ज़्यादा, वो जो प्रॉब्लम आप डिस्कस करें ऐसा कुछ सिग्निफिकेंट नहीं उसे हम कह सकते कोई आया। उसके अलावा कोई क्वेश्चन? वेरी क्विकली अब आगे जाना, वो इशारे कर रहा है, उन्होंने सीटर रोकी है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू चाचा, थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, आपने ये मौजूद जो मार्केटिंग का छड़ा, ये बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, इस फोरम पे डिस्कस ही नहीं हो सकता, ना ये हमारा मैंडेट है। फ्रेंकली स्पीकिंग TDF का मैंडेट ये नहीं है अभी इस फोरम पे जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ, और ये कोई नया नहीं डिस्कस होता, ये हर दफ़ा ही होता है मार्केटिंग में। लेकिन अच्छी चीज़ है, मैंने शुरू में ही कह दिया था स्टार्टिंग में भी कि पोस्ट हार्वेस्टिंग हैंडलिंग की जो सप्लाई चेन है ना वो अब डेवलप होनी है, क्योंकि FDB भी, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी और इंटरनेशनल एजेंसीज भी अब जो है ना वो सपोर्ट कर रही हैं। अभी भी आप ऐड देख रहे होते हैं कि जी आप कॉम्पिटेटिव फंड्स ले लें और कोई मैचिंग फंड ले लें, USAID का भी एक आ रहा है 15 लाख मिनिमम के ऊपर, इस तरह के दीज आर सम काइंड ऑफ एन अपॉर्चुनिटीज़। मिसाल ये है कि तवक्कल हैचरी, ये दो सबसे बड़ी एग्जाम्पल हैं। आप मास प्रोडक्शन कर रहे हैं, अब आप उसकी हैंडलिंग का भी बंदोबस्त करना शुरू करें फार्मर को, जिस तरह पोल्ट्री के अंदर होता था वो भी इसी तरह थे, धीरे धीरे उन्होंने अपनी सप्लाई चेन बेहतर की, कोल्ड चेन की तरफ वो जा रहे हैं। कोल्ड चेन गवर्नमेंट भी अब बजट जो है पंजाब फिशरी डिपार्टमेंट पूरे पाकिस्तान के अंदर लीड ले रहा है एज़ कम्पेयर टू सिंध KPK, क्योंकि मैं भी मेंबर हूँ FDP का और मैं बैठता हूँ उसमें, तो मुझे पता है बहुत ही मौजूदा जो डायरेक्टर जनरल साहब हैं उनकी काविशें जो है ना बहुत फास्ट हो रही हैं। आपको खुद भाई थोड़ा सा इनके साथ भी मिलना चाहिए। मैं और आपको आइडिया देता हूँ, आप छोटी सी अपनी कम्युनिटी बना लें, कोऑपरेटिव का कॉन्सेप्ट बनाइए ना, कि एक इंडिविजुअल तो इतनी कोल्ड चेन नहीं लगा सकता ना, आप 4-5-10 फार्मर मिलके एक छोटा सा कोऑपरेटिव तो बनाए ना, कुछ परसेंटेज सारे उसमें मेंबर डालें और उसके बाद एक आप कोल्ड चेन और सप्लाई चेन अपने यहाँ जमा कर लें। जो मैडम कह रही थी बड़ी अच्छी बात की है कि R&D के चक्कर में पड़ें और सिर्फ एक माह के उसके अंदर टेम्परेचर को देखने के लिए हस्बेंड्री बेहतर करके उसको हैंडल करें, इसी तरह आप अपना कोल्ड चेन बना लीजिए, उसमें रख लीजिए और बहुत अच्छी पैसे मिलेंगे उसके। हमारा ये मैंडेट नहीं है, ये बहुत वास्ट सब्जेक्ट है इसको डिस्कस करने। एक्सपोर्ट की बात जो है मैं आपको क्लियर करता जाऊं, अच्छी भी है बुरी भी है। बुरी खबर ये है कि एकदम इन्वेस्टर आते हैं तो पाकिस्तान की ना फिशरी पॉलिसी नहीं है, जब फिशरी पॉलिसी नहीं है तो भाई माई बाप भी कोई नहीं है, इसका कौन इन्वेस्ट करेगा इसके ऊपर, इस पर काम हो रहा है।
गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान थ्रू फिशरी डेवलपमेंट बोर्ड एफ को मैंडेट दिया गया है कि वो जो है एक उनको गाइडलाइन बना के दे दे। अब आता हूँ आगे, घबराना नहीं है, जब काम करना शुरू किया एक्सपोर्ट के ऊपर बहुत ऊंचा विचार किए कि जी हम एक्सपोर्ट करेंगे। जिन्होंने एक्सपोर्ट लाइसेंस देना होता है उसके मैंडेट में उसको जो अथॉरिटी दी हुई है वो फिशरी की दी हुई है, कैप्चर्ड, एक्वाकल्चर नहीं है। ये वहाँ होगा चेंज, बहुत बड़ा काम है ये भी। तो अगर उसके पास आप जाएंगे वो कहेगा जी ये मैं आज का लाइसेंस दे सकता, कैप्चर्ड फिशरी का दे सकता है सर, फिशरी का दे सकता है, मैरीन का, एक्वाकल्चर का नहीं दे सकता, इज़ नॉट ऑथोराइज। कौन है वो मैरीन फिशरी का जो डीजी होती हैं, होता है या होती हैं या उसका असिस्टेंट कमिश्नर होता है वो देगा, लेकिन जब वो उसका प्रोफाइल लिखो लोग कहते हैं जी मेरे पास नहीं। सॉरी, वो जो आप बात कर रहे हैं कि जी वो रहू और ये जो मजदा जा रही है वो यार इधर उधर से करके मिडिल ईस्ट तक जा रही है, राइट। और यानी कि ये है कि आपके पाकिस्तान के अंदर सिर्फ दो प्रोसेसिंग प्लांट हैं जिनको यूरोपियन यूनियन स्टैंडर्ड का एक्सपोर्ट लाइसेंस मिला हुआ है मरीन फिशरी डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान से। तकरीबन 90 से ज़्यादा पूरे पाकिस्तान में प्रोसेसिंग प्लांट है यार, दो तो को तो लाइसेंस मिला हुआ है। तो अब घबराएं यार, अब ये इतनी निकालेंगे एक्सपोर्ट कैसे? नहीं भाई, इन्हीं को तो आपने एड्रेस करना है। आप प्रोडक्शन जब कर रहे हो तो गवर्नमेंट से मिलो, प्रेशर डालो अपने, जो आप ये हमारे MNA साहब तशरीफ रखते हैं, ये MPA साहब, ये MPA साहब, MNA साहब, सेनेटर, मैंने आज राणा साहब बिजी थे वरना मैं तो उनसे कह रहा हूँ कि जी आप इसको डालें, इस पर प्रेशर डालें, इस पॉलिसी में चेंजेस लाएं। गवर्नमेंट ने 6 अरब रुपया कर दिया लेकिन कह रहे हैं जी वो श्रिम्प भी उगाएंगे आप एक्सपोर्ट कर दें। अगेन, श्रिम्प एक्वा कल्चर का लाइसेंस नहीं दे सकता वो, मैरीन से पकड़े हुए का 2 मिनट में दे देगा वो। तो इस पर भी तवज्जो देनी है गवर्नमेंट ने, ये आप ही दोस्त इन लोगों को करेंगे। मैंने फिर कहा कि ये फोरम मार्केटिंग का मैंडेट नहीं है। इसके अलावा कोई सवाल? लास्ट क्वेश्चन बच्चों से, स्टूडेंट आए हैं इतनी दूर से, फार्मर बैठे हैं यहाँ पे। चलिए, थैंक यू वेरी मच लेडीज़ एंड जेंटलमैन, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं फिर आप तमाम दोस्तों का जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, बहुत दूर से तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और टाइम क्योंकि ज़्यादा हो गया है, उनको हमने कहा था कि जी 1:15 बजे वहाँ पर खाने के लिए एलोकेट कर दें सीट, तो वो की हुई है, वो रिमाइंडर दे रहे हैं वहाँ पे मुझे। तो अल्लाह ताला आप सबका हिफ्ज़ अमान में रखे और सेहत दे, किसी का मताई ना करे, और पाकिस्तान जिंदाबाद। और एक छोटा सा ग्रुप फ़ोटो हम यहाँ कर लेते हैं। थैंक यू वेरी मच लेडीज़ एंड जेंटलमैन।